very much everyone to be here on this precise Sunday. So Sunday is generally a holiday and we don't want to be there in the, you know, this kind of session and all. But I really appreciate your patience. And then let us start with our session. So I'll give a brief introduction about our company. I'll take 3 to 4 minutes and then I'll hand over session to our faculty, Mr. Mehul Gandhi. I request everyone to please mute your microphone. So if you have any query, you can use chat box. And if chat box is not working, you can unmute yourself and then raise your query. But, you know, at the end, we'll have a question and answer session. So during that, you can one by one do that. Okay. So our company is called State Modeler. And I am Hiren Kakkar, CEO and co-founder of this company. So basically, the motto behind this company is we help our client to convert their data into decision making. Because in my career, I have seen many companies who are collecting plenty of data, but they are struggling like what type of tools and techniques to be used to convert those data in some meaningful knowledge or insight. So we help them to do that. Now, this company was established in 2019. Previously, I was working with one management consulting company since more than 8 years. And then I started my own venture. This is State Modeler. Currently, we are into 4 domains. The first is data science, where we are providing training and consultancy related to the machine learning, R, RStudio, then Python, SPSS, Minitab, SAS, Power BI, Tableau, this basic Excel, advanced Excel. So under the umbrella of data science, whatever tools and techniques and these concepts are there, for that we are providing training as well as consultancy. The second domain where we are working is a business transformation using this operational excellence concepts. So we use blended approach. So 5S, Kaizen, Lean, Six Sigma, these are all the operational excellence concepts. But as per requirement of our client, we perform our, this gap assessment and we try to identify the gaps. And it may be like in one of the department, it may be Six Sigma is applicable. In another department, it may be, like TPM is required. In another department, there is a need of Kanban, for example. So we combine all these things and create a customized roadmap for our clients so that, effective implementation of this concept can be done and maximum benefit can be wrapped up. The third domain where we are sharing our expertise is in the research project. So it may be individual project, it may be government-sponsored project, it may be a private project, it may be university-sponsored project. So in that, we are sharing our expertise because in research projects also, they have to conduct some experiment or they have to collect some data. Now, when there is a data, we can say we can help them. Like they want to, make use of data. So at that time, by using right tools and techniques, it may be statistical technique, it may be machine learning technique, it may be graphical technique, in that we can help them. Many of the time it can be survey analysis and this market research analysis also there. And the fourth domain where we are collaborating with this universities, colleges and institute, and we are conducting all these training programs, workshops, certification courses for their faculties as well as students. Now, these are some of our client domain, you can say. So where we have either provided training or consultancy. So agroeconomic, dairy economic, home science, mechanical engineering, pharmaceutical sciences, financial management, management studies, then marketing management, process industry, plastic process industry, ceramic industry, then this chemical industry and many more. So these are the areas where we have provided either training or consultancy services and either our faculty has worked over there. Now, these are some of the snaps of our event. So usually we conduct classroom training. So these are the snaps of that. So just before lockdown, we completed all these training programs. So the first one is, basic of SPSS at BVM College. And then second is base SAS. So SAS is a software for that we have provided training at Department of Statistics. The third one is basics on Python. So that is also in the same department. This is role of SPSS at DDU Nadiad, Dharamsi Desai University. This is all, trainings on R. So one Mumbai University, AERC, Agroeconomic Research Center at SP University. Then a faculty development program organized by SP University as well as Gujarat University, we provided this trainings. Now, if I give a brief introduction about our team, then I am Hiren Kakkar, CEO and co-founder of this company. Then
Mr. Mehul Gandhi is there, who is business associate with us, and he will be faculty for today's webinar. So he is having more than 8 years of experience in the industry, and specifically it is in the quality field. So he'll share his experience, and I'll hope you'll enjoy the session, because he'll not talk only on the theories, but he'll also talk on the practical part and practical aspect of this concepts. Then Saurabh Chaudhary is there, who is a business associate with us, and Mr. Kapil Vanand is there, who is operating from London, UK. So he's also business associate with us, and you can connect to us by using this contact details. We are also on this social media platform. You can just search State Modeler over there, or you can visit our website. You'll find the link for that. We keep on updating informative videos related to our session, or some recorded session on our YouTube channel. So you may subscribe to YouTube channel so that you will get those recorded session. We also keep on updating this kind of event on this Facebook, LinkedIn, Twitter, and Instagram. So you can follow that. Now, without wasting time, I would like to hand over session to our faculty, Mr. Mehul Gandhi. So Mr. Mehul, now, please take over the session for this webinar. Yeah, thank you everyone. Okay, thank you, Hiranji. Am I audible? Yes, you are audible. Okay, let me just share my screen. Okay, meanwhile, I would like to announce one thing, that at the end of this webinar, we'll share you the link for claiming your certificate. So we'll provide the certificate for this webinar, but the link will be provided at the end of the webinar. And certificate will be issued to those participants who fill that link, right? Because registrations are too much, and how many are attending, so that is very difficult to make out. So that is why at the end of webinar, we'll share one link. You have to fill that, and you will receive your certificate. And at the last, we have a question and answer session. So you can ask any of your query to the faculty. Thank you. Is my screen visible? Not yet. Now it is visible? Visible. Yeah, visible. Visible. Okay, thank you. So, good morning and welcome to the State Modeler family. We will start with the content of today's webinar. So today, what we are going to see, first we will understand the concept of quality, then we will understand why the quality improvement is much needed in current scenario, then we will understand what are the different approaches available, then what are the various tools and techniques available for quality controls and quality improvement, then we will go through the 7 quality tools with the small case study and how it can be applicable to each scenario. And then at the end, we will have a question answer session. So I have first question, what do you understand by quality? What is quality? If anyone wants to give answer, they can unmute themselves and just give that answer. So what is your perception of quality? Yes, sir. Yes, customer satisfaction. You can also post your answer in chat box. It will also find. Yes, zero defect. Okay, so let's move ahead. So basically, the quality is something that confirming the requirement of the customer, that product or services which we are delivering to our customer are fulfilling their requirements and their customers need. So
Vinod ji, can you just mute your mic? Okay. So basically, the product or services which we are delivering to our customer should be confirmed or should be meet with their requirement. That can be a stated requirement, or that can be a functional requirement, or that can be a aesthetic requirement, and all these things. Then another thing is customer experience, right? So when we are purchasing some product, so we sometimes we just delighted with their experience, the persons, how they are interacting with us, the person who is interacting with us for the selling that product, or how they have arranged, they maintain their display of that product. So these are the customer experience by which also we are just delighting with their quality or their performance of the product. So basically, quality is in a aspect of overall organization. The quality is concerned with four major things, that is customer satisfaction, right? Customer satisfaction, then continual improvement. That means once we have some customers, so we always need to improve day by day, right? So as in a current scenario, we see that the all the quality requirement or the product requirement which is in the market, so if we not improve day by day, so we cannot continue with this market. Like we have a live case of Nokia. So Nokia mein kya hua ye, jo continuously aaj se 10 saal pehle sabhi jagah pe Nokia hi hame dikhta tha. Then jaise jaise market ki requirement change hui, Nokia does not accept the changes, he is not accept the continual improvement. Then abhi hum uska scenario dekh rahe, he is struggling with that company. So this is what the continual improvement is also required in context of quality. Then whether it is for a new customer or for an existing customer, we need to understand the customer satisfaction and customer continual improvement. Now there is another concept called management responsibility. So management responsibility is also indirect help or indirect support to the quality improvement and quality concern activities. So how management should give their, or how management should focus to improve the quality. So to improve the quality, management should give the support of resources, whatever the resources required to deliver or to manufacture that product or services. Resources like man, machine, power, money, everything that we need to produce or deliver that services. Then time. So yes, management have to give some patience, time, have to be some patience for this. And they need to help to improve their people's morale. So organization culture is also the major responsibility of management, by which they can ultimately improve the quality of their product and processes. Then involvement and improvement of all stakeholders, right? So nowadays we can see it is not only the important that we just improve within our company. We have to take hand by hand of our all the stakeholders. Stakeholders like employees, our suppliers, our customers, we need to coordinate with them. We need to help our suppliers to improve our improve their products which they supplies to us, so then we can also assure to our customers for better quality and services. So this is also important aspect when you want to improve overall quality of your process and product. There is one another questions to for you. What is the ultimate goal of any business and organizations? So jitni bhi abhi companies kaam kar rahi, organizations, chahe wo chote se business ho ya fir bada business ho, so ultimate goal kya rehta hai companies ka, chahe aapka choti si dukaan ho ya fir aap koi manufacturing ya service industry ke andar kaam kar rahe ho. So anyone would like to answer, they can just post in chat box. Just 10 seconds, then we will move ahead. Continual improvement, right? Profit making, right? Okay. So any who are doing the business, right? So main goal is to earn the money, to earn the profit, right?
But just only the getting a profit in the business is not a case right now. We need to concentrate on many other things also, right? So there is a two different approach in market, like a traditional approach. So what is the traditional approach? In the traditional approach, what we are going to do this, that we arrive at the cost of production. So the cost we are occurring to manufacture or providing the services, then we add our profit margin, and the cost which come is our selling price, right? This is what happened in previous years, like 10 years or 15 years ago. Now, in that case, if we want to improve our profit margin, then what we do, we just increase our margin, and that ultimately result into the increase in our total selling price, right? But in current scenario, this is a competitive market. We cannot just adding our profit margin, and that ultimately result into the selling price, right? Because it is a competitive market. So what is the modern approach? What is the approach which is right now working? So if you want to improve your profit, you just need to concentrate or optimize your cost of production for your services or your manufacturing product. So by this, you can improve your profit margin. So it is not the case where you improve, increase your profit. You just need to concentrate or optimize your cost. Now, how you can optimize your cost? Right. So cost has two different elements. Number one is cost of production. And each and every product which has been product or service which has been manufactured or delivered has some kind of waste available in that process, right? Which is called as a cost of poor quality or cost of waste. So by improving or concentrating on cost of waste and cost of poor quality, we can just improve or optimize our cost factor, and ultimately we can able to improve our profit margin. And we also can restrict our cost to be increased, our selling cost to be increased for our customer. So we can be competitive as well also. Now, there are different approaches available to improve the process for quality improvement, process improvement. One of the most famous or popular approaches are PDCA cycle. So you can have a PDCA cycle approach to improve this project. You can have a plan. You can do plan, do, check, and act. Then there is another concept like DMAC, that is we popularly known as Six Sigma process, Six Sigma methodology: define, measure, analyze, improve, and control. You can also use Lean Six Sigma where it is applicable. So there are so many different approaches available. To that approaches, there are different tools and techniques available. For that is ISO 9000 and 2015. So if you rigorously improve or adopt that concept, you can have a better improvement in your process. You can standardize your processes, and by this you can have a quality improvement, your process improvement. Then second one is 7 quality tools, in which we are going to concentrate on today. Then TQM, DMAC methodology, PDCA cycle, Lean Six Sigma, then Z, zero defect, zero effect, and Kaizen. So these are some tools and techniques. So in overall concept, we are so there are more than 100 tools and techniques available for different purposes. So today we are going to concentrate on 7 quality tools only. So let us start with introduction to quality control, the 7 quality tools. So what are 7 quality tools? So it is a problem solving and process improvement tools, and has been first proposed by Dr. Kuroa Ishikawa in 1968. So it is also known as a basic quality tools, right? Because it does not require any special statistical or any technical knowledge. You just need to have some your process knowledge and some of the basic knowledge of statistics and some data calculation. Then you can perform all these tools and can achieve some result. 7 quality tools can be used for collecting your data, then organizing your data according to your objective and requirement. You can manipulate with your data and presenting data graphically. So iske saath aap data ko collect kariye, usko organize kariye, then uska represent kar sakte ho aap graphically. So it is better to understand
and you can also communicate more clearly to your audience. And it is stated in one of the document that 95% of the problem can be solved through using 7 quality tools. So agar aap isko theek tarah se usko samajh ke implement karte ho to ek statement ke hisab se hum bol sakte hain ki 95% aapke jo process ke andar problems hai wo aap 7 quality tools ke dwara solve kar sakte ho. So what are the 7 quality tools which we are going to see today? That is stacksheet, Pareto chart, flow chart, histogram, scatter plot, control chart and cause and effect diagram. So these 7 tools we are going to cover today. Why 7 quality tools? ये tools को हमें क्यों implement करना चाहिए, इस ये tool का हमें क्यों use करना चाहिए हमारी process को improvement करने के लिए. So number one, ये जो सारे tools है that are graphical tools to solve the problem. So हम data के द्वारा अगर tabular form में किसी को समझाने का try करेंगे और graphically हम उसको represent करेंगे that will be more effective. So the first benefit is a graphical tool. Then इसमें basic fundamental tools achieve quality improvement. As I mentioned, this is a very basic quality tools. These tools help organizers to tackle everyday problems. So आपकी process के अंदर जो भी day to day आपको problems आ रहे हैं, आपका rejection ज्यादा आ रहा है, आपके machine में breakdown ज्यादा आ रहा है, आपकी process के अंदर कुछ rework ज्यादा आ रहा है, तो ये सारी चीज जो आपकी डे टू डे आपके प्रॉब्लम्स हो रही है तो उसको आप टैकल करने के लिए, उसको सॉल्व करने के लिए आप ये सारी चीज जो है टूल्स, जो अलग अलग टूल्स है उसका इस्तेमाल उसके ऊपर कर सकते हो. ये सभी टूल्स समझने में और उसको इंप्लीमेंट करने में काफी इजी है कंपेरेटिव टू अदर टूल्स एंड टेक्निक्स. देन ये जैसे मैंने पहले बताया कि आपको इतनी कॉम्प्लेक्स और एनालिटिकल स्टैटिस्टिकल कॉम्पिटेंसी की जरूरत नहीं है, आपको बेसिक नॉलेज है तो आप ये टूल्स का इस्तेमाल कर सकते हो. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज कि ये जितने भी टूल्स है वो सारे डेटा के ऊपर बेस्ड है, मतलब आपको डेटा के ऊपर ही कुछ डिसीजन लेना है, उसके ऊपर ही कुछ एनालिसिस करके आपका कोई स्टेटमेंट या डिसीजन लेना है. ठीक है, सो जो आप जो भी कुछ डिसीजन ले रहे हो वो एक डेटा के बेस पे है, तो आपका वो डेटा के ऊपर जो कॉन्फिडेंस है, वो रिजल्ट के ऊपर कॉन्फिडेंस है वो ज्यादा आएगा एंड उसके ऊपर से आपको जो बेनिफिट मिल सकता है दैट कैन बी वेरी बेनिफिशियल टू योर ऑर्गेनाइजेशन एंड प्रोसेस. सो दिस इज द फ्रेमवर्क फॉर प्रॉब्लम सॉल्विंग. सो अगर हमें सिस्टमेटिक अप्रोच से जाना है, जैसे हम बोलते हैं कि 7 क्वालिटी टूल, दिस इज सिस्टमेटिक प्रॉब्लम सॉल्विंग टूल. तो अगर हमें सिस्टमेटिक फ्रेमवर्क के थ्रू जाना है तो दिस इज द फ्रेमवर्क. तो सबसे पहले हमें प्रॉब्लम को डिफाइन करना पड़ेगा, हमारे ऑब्जेक्टिव को डिफाइन करना पड़ेगा. देन आफ्टर द डिफाइनिंग द प्रॉब्लम हमें उसकी रूट कॉजेस को आइडेंटिफाई करना है. अभी रूट कॉजेस को आइडेंटिफाई कैसे करना है, तो उसके लिए हम अलग अलग क्वालिटी टूल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं जो हम आगे केस स्टडी के थ्रू समझने वाले हैं. देन एक बार सारे आपके रूट कॉजेस को एक बार हम आइडेंटिफाई कर दे तो उसके बाद हमें देखना पड़ेगा कि सबसे पहले किसको हमें टारगेट करना है, किस तरह से टारगेट करना है. सो प्रायोरिटाइज द रूट कॉजेस. एक बार हमें रूट कॉज को प्रायोरिटाइज कर दिया, उसके बाद हमें क्या करना है, उसके पॉसिबल सॉल्यूशन जो आएंगे उसको हमें इम्प्लीमेंट करना है, उसके बारे में हमें प्लान बनाना है और उसको हमें इम्प्लीमेंट करना है. एक बार इम्प्लीमेंट करने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा, इसको इवेल्युएट करना पड़ेगा. So once we have started taking action, we just need to monitor and measure that implemented actions so we can have a better idea what we need to do further. और एक बार evaluate होने के बाद हमने जो actions लिए है उसके time to time हमें उसकी effectiveness check करनी है. मतलब ये नहीं कि हमने अभी implement किया है तो अभी हमें benefit मिल गया तो वो sustain रहेगा. हमें periodically भी उसका measurement लेते ही रहना है कि इसका हमें सस्टेनेबल बेनिफिट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है. और फर्दर एक बार इंप्रूवमेंट करने के बाद फर्दर आपका इंप्रूवमेंट चांसेस क्या आपको दिख रहा है. ठीक है, सो अगेन अगर आपको मेजरिंग जब इफेक्टिवनेस आप मेजर कर रहे हो और अगेन आपको इंप्रूवमेंट की अपॉर्चुनिटीज दिख रही है तो अगेन यू नीड टू फॉलो दिस फ्रेमवर्क. सो एज आई हैव मेंशनड वी नीड टू डिफाइन द प्रॉब्लम. So from here, I would like to start our case study. So first, हम एक case study को define करेंगे, उसके problem को define करेंगे and उसके base के ऊपर हम ये सारे steps को follow करेंगे. So यहाँ पे एक company है called ABC.
तो उनका जो सेल्स है वो करंट ईयर 2019-20 में 15% डाउन हो गया कंपेयर टू लास्ट ईयर 2018-2019. नाउ कंपनी हैज आल्सो जो कंपनी का जो सेल्स था लास्ट ईयर में वो करीबन 10 लाख रुपीज का सेल था. सो उसमें से 15% ये टाइम पे डाउन हो गया. नाउ कंपनी आल्सो टारगेटेड दैट वेयर कंपनी वांट्स टू ग्रो वेयर कंपनी वांट्स टू रीच राइट. सो यहाँ पे प्रॉब्लम स्टेटमेंट हमने बहुत अच्छी तरह से डिफाइन किया है. कंपनी पहले कौन से स्टेज पे थी, अभी कौन से स्टेज पे है और कहाँ पे जाना चाहती है. दैट मीन्स अवर गोल इज वेरी वेल डिफाइंड राइट. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हम हमारा जो भी कुछ ऑब्जेक्टिव को डिफाइन करते हैं उसको हम बहुत ही क्लियरली आइडेंटिफाई करें एंड जितने भी हमारे कंसर्न्स टीम मेंबर्स रहेंगे ये प्रोजेक्ट के दौरान उनको अच्छी तरह से कम्युनिकेट करें. जितना अच्छी तरह से कम्युनिकेट किया होगा, जितना अच्छी तरह से प्रॉब्लम को डिफाइन किया होगा, आपका प्रॉब्लम अच्छी तरह से सॉल्व हो जाएगा. सो एक स्टेटमेंट है जैसे हम बोलते हैं कि द प्रॉब्लम वेल डिफाइंड प्रॉब्लम इज हाफ सॉल्व. ठीक है, अगर आपने अच्छे से प्रॉब्लम को डिफाइन किया है तो वो अपने आप आधे से ज्यादा आपको वहां पे ही सॉल्यूशन मिल जाते हैं. सो अभी कंपनी को ये आइडेंटिफाई करना है, ये एनालाइज करना है उसकी रूट कॉजेस क्या है जिसकी वजह से उसके ये 15% सेल्स के अंदर डिक्रीज आया है उनको. सो उसके लिए उन्हें क्या करना है, रूट कॉजेस को आइडेंटिफाई करना है. तो सबसे पहले हमें कुछ भी करने से पहले क्या करना पड़ेगा, हमारे पास कुछ डेटा होना चाहिए. एज वी सीन कि दिस ऑल द टूल्स आर बेस्ड ऑन डेटा. तो हमारे पास कुछ ना कुछ डेटा होना चाहिए जिसके ऊपर से हम कुछ एनालाइज कर सके. सो सबसे पहले कंपनी ने क्या डिसाइड किया, कंपनी हैज डिसाइडेड टू डू द डेटा कलेक्शन व्हाई अवर कस्टमर आर नॉट परचेजिंग ड्यू टू विच अवर सेल्स आर गॉन डाउन. सो कंपनी ने डिसाइड किया कि वो करीबन 2000 कस्टमर्स के डेटा को कलेक्ट करेंगे, अलग अलग उनके जो कस्टमर्स उनके 2000 कस्टमर्स के वो सैंपल को सर्वे करेंगे, उनको कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे. सैंपल्स जो है वो स्टैटिस्टिकली सैंपलिंग मेथड के द्वारा वो ने डिसाइड किया था, उसके हिसाब से वो लोग सैंपल कलेक्ट करेंगे. देन सर्वे वॉज कंडक्टेड टू एनालाइज कस्टमर सेटिस्फेक्शन. सो अल्टीमेटली डायरेक्टली तो कस्टमर को हम पूछ नहीं सकते कि हमारी कंपनी का सेल क्यों कम हो गया है. सो दे हैव डिसाइडेड सम क्वेश्चनरी and based on that they derive the customer satisfaction level. अगर customer satisfaction का level down मिलता है, that means it is the reason why our company's sale has been gone down. ठीक है, और जो भी कुछ उन लोगों ने customer survey किया है उसका rating उन लोगों ने कैसे दिया है, तो ये rating के ऊपर final उनका सर्वे होने वाला है. जैसे कि एक्सट्रीमली अनहैप्पी जो भी कुछ कस्टमर है तो वो रेटिंग करेगा 1 से. जैसे हम कहीं पर जाते हैं तो फीडबैक फॉर्म जो हम फिल करते हैं, तो दैट इज लाइक दिस इज आल्सो सेम. अगर आप हैप्पी हो तो 2, अनहैप्पी है तो 2 लिखना है, और एक्सट्रीमली हैप्पी हो तो 5 रैंकिंग देना है. सो दिस इज द स्केल ऑन विच दे हैव कंडक्टेड द सर्वे. सो इस तरह से उन लोगों ने डेटा कलेक्शन किया हुआ है, जैसे कि कस्टमर नंबर 1 कस्टमर का नाम क्या था, उनका सिटी कौन सा है, उनका कॉन्टेक्ट डिटेल, और वो कस्टमर ने ओवरऑल रेटिंग क्या दिया है. तो इस तरह से उन लोगों ने एक डेटा को प्रिपेयर किया था जो भी उनके फॉर्म्स आए थे उसके ऊपर से. और यहाँ पे उन लोगों ने इस्तेमाल किया था इस तरह से एक टैली शीट. सो हम ये जब स्कूल्स में थे तो देखते थे इस तरह से. सो 4 वर्टिकल लाइन्स देन 1 स्लैंट लाइन. तो वो जो हम पाँच पाँच का ग्रुप बना के उसको हम ये करते थे जिसको हम बोलते थे टैली शीट राइट. तो इस तरह से ये जो भी कुछ अपना टेबुलर डेटा आया था वो डेटा को इस तरह से उन लोगों ने अरेंज किया. तो इसको अगर हम 7 क्वालिटी टूल्स के हिसाब से देखें तो उसको बोलते हैं चेक सीट. जितना भी हमारा अलग अलग कैटेगरीज था उसको मेंशन किया, उसके सामने उनका जितना भी सर्वे आया था अलग अलग कस्टमर्स का उनका उन लोगों ने इस तरह से बाइफोकेशन किया एंड अल्टीमेटली दे अराइव विद दिस डिसीजन के उनके जितने भी कस्टमर्स है, मतलब 2000 कस्टमर्स के सर्वे किया उसमें से 668 कस्टमर एक्सट्रीमली अनहैप्पी है, 560 कस्टमर्स अनहैप्पी है, एंड इस तरह से उनको कुछ डेटा मीनिंगफुल डेटा उनके हाथ में आया. अभी चेकशीट क्या है, तो चेकशीट इज अ सिस्टमेटिक मेथड टू कलेक्ट रिकॉर्ड एंड प्रेजेंट द रिलेवेंट डेटा. मतलब हमने देखा कि हमने एक सिस्टमेटिक मेथड बनाया, सैंपलिंग मेथड बनाया, उसके हिसाब से हमने डेटा कलेक्शन किया, पहले से कितना डेटा कलेक्ट करना है उसको हमने डिफाइन किया, एंड वो डेटा जब हमने कलेक्ट किया तो उसको हमने रिलेवेंट टूल को यूज करके उसको यहाँ पे प्रेजेंट
देन चेकशीट कैन बी यूज फॉर वेरियस पर्पजेस. सो हम आगे देखने वाले कि अलग अलग टाइप के चेकशीट कौन कौन से है. तो आप डिफेक्ट्स के लिए अलग से चेकशीट क्रिएट कर सकते हो, डेटा कलेक्शन के लिए आपकी चेकशीट अलग शो कर सकती है, आपके पर्पस के हिसाब से आप अलग अलग चेकशीट का इस्तेमाल कर सकते हो. चेकशीट का इस्तेमाल करके यू कैन कलेक्ट बोथ क्वालिटेटिव डेटा एंड क्वांटिटेटिव डेटा. तो किसी भी प्रकार का डेटा है यू कैन कलेक्ट बाय यूजिंग चेकशीट. चेकशीट इज यूजफुल टू कलेक्ट एट्रीब्यूट डेटा, सो इट इज रिपीटेड पॉइंट ऑफ अबोव. देन डेटा कलेक्टेड यूजिंग चेकशीट कैन बी यूज एज इनपुट फॉर अदर क्वालिटी टूल. सो बेसिकली हमें कुछ भी एनालिसिस करना है, कुछ भी डेटा के ऊपर हमें उसके ऊपर कुछ डिसीजंस लेने हैं, सो हमें सबसे पहला डेटा चाहिए. सो हमने चेकशीट के थ्रू हमारा डेटा को कलेक्ट किया. सो हमर फर्स्ट क्वालिटी टूल इज चेकशीट, राइट. सो हमें यहाँ से डेटा को कलेक्ट किया. तो सबसे पहले प्रॉब्लम डिफाइन किया, देन हमने डेटा को कलेक्ट किया. अभी ये डेटा जो हमने कलेक्ट किया है उसके ऊपर से हम आगे क्या कर सकते हैं. सो चेकशीट और टेलीशीट को आपको कब यूज करना है और उसके बेनिफिट्स क्या है. सो व्हेन डेटा कैन बी ऑब्जर्व एंड कलेक्टेड रिपीटेडली, मतलब आपको डे टू डे कुछ डेटा को कलेक्ट करना है या फिर पर्टिकुलर डिफाइंड टाइम के लिए आपको पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट्स के लिए डेटा को कलेक्ट करना है जो कि आप ऑब्जर्व कर सकते हो उसके हर एक अकरेंस को, देन यू कैन यूज चेकशीट और अ टेलीशीट. व्हेन कलेक्टिंग डेटा ऑन फ्रीक्वेंसी ऑफ प्रॉब्लम, डिफेक्ट्स, डिफेक्ट लोकेशंस, डिफेक्ट कॉजेस और एनी इश्यू. सो ये अलग अलग टाइप के डेटा को आप कलेक्ट करने के लिए चेकशीट का इस्तेमाल कर सकते हो. व्हेन कलेक्टिंग डेटा फ्रॉम अ प्रोडक्शन प्रोसेस, तो आपके प्रोडक्शन की प्रोसेसेस के अंदर से भी कुछ जो डेटा निकल रहे हैं, जैसे कि आपका प्रोडक्शन का टाइम है, इन टाइम, आउट टाइम, आपका सेटअप टाइम है, तो वो सारे चीज को भी आप कलेक्ट करने के लिए चेकशीट का इस्तेमाल कर सकते हो. देन इससे आपको बेनिफिट क्या मिलेगा, तो चेकशीट बहुत ही इजी है अंडरस्टैंड करने के लिए. मतलब आप फ्लोर के ऊपर भी अगर ये इस तरह से आप कुछ बना के देते हो कि आपका ये जो रिजेक्शन है, तो ये रिजेक्शन इसकी वजह से इतनी बार हुआ है, ये रीजन की वजह से इतनी बार हुआ है, तो फ्लोर के ऊपर भी जो काम कर रहे हैं उन लोगों को ये समझना काफी इजी है. देन आप अगर उसका जो कम्युनिकेशन लेवल है वो बहुत ही स्ट्रांग है, मतलब आपने पेपर पे लिख के दिया है अच्छी तरह से उसको, जैसे हमने टेलीशीट देखा है, सो वो अंडरस्टैंड करना काफी इजी है, और उससे मिसकम्युनिकेशन जो होता है हमारी प्रोसेसेस के अंदर वो हम काफी अच्छी तरह से एलिमिनेट कर सकते हैं. देन हम डेटा को अच्छी तरह से स्टोर कर सकते हैं और अलग अलग प्रोसेसेस के डेटा और फिर सेम प्रोसेस के अलग अलग टाइम के डेटा को अच्छी तरह से कंपेयर कर सकते हैं. एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये रियल टाइम डेटा हमारे पास आता है, तो जैसे जैसे वो अकरंस होता जाता है वैसे वैसे हम उसको रिकॉर्ड करते जाते हैं, तो हमें रियल टाइम डेटा भी उससे थ्रू मिलता जाता है. तो दिस आर सम टाइप्स ऑफ चेकशीट विच हैज बीन प्रपोज्ड बाय डॉक्टर कुरू इशिकावा. सो जो चेकशीट जो है वो आपकी जो डेटा है उसका डिस्ट्रीब्यूशन, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन को देखने के लिए भी आप चेकशीट का यूज कर सकते हो. सो इट इज वन ऑफ द टाइप ऑफ चेकशीट. देन आपको डिफेक्ट टाइप्स के लिए भी अलग से चेकशीट है, वो आप इस्तेमाल कर सकते हो. आपके पर्टिकुलर लोकेशन के हिसाब से, कोई प्रोडक्ट के अंदर पर्टिकुलर लोकेशन में कुछ इश्यूज आ रहे हैं और आपको डेटा कलेक्शन करना है, देन यू कैन यूज दिस डिफेक्ट लोकेशन चेकशीट. देन डिफेक्ट कॉज, मतलब ये आपकी जो रीजंस है, जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं उसके कॉजेज क्या है, वो डिफेक्ट्स के कॉजेज क्या है, उसको भी रिकॉर्ड करने के लिए, उसको एनालाइज करने के लिए आप चेकशीट का इस्तेमाल कर सकते हो. देन मल्टी स्टेप प्रोसेस ट्रैकिंग, मतलब आपकी अलग अलग प्रोसेसेस है उसको आपको मेजर करना है, उसके डेटा कलेक्शन करना है और एक दूसरे के आपको उसको कोऑर्डिनेट करना है प्रोसेसेस को डेटा के थ्रू, देन देयर इज अ चेकशीट कॉल्ड मल्टी स्टेप प्रोसेस ट्रैकिंग. नाउ हमने एक बार डेटा को कलेक्ट कर दिया, अभी ये डेटा के ऊपर से हमें कुछ आगे काम करना है. फर्दर वी नीड टू जस्ट एनालाइज व्हाट वी कैन डू टू इम्प्रूव दैट प्रोसेसेस और दैट प्रॉब्लम. सो फॉर दिस कंपनी हैज कलेक्टेड डेटा एंड ग्राफ दैट डिटेल्स ऑन अ हिस्टोग्राम. सो आवर सेकंड क्वालिटी टूल इज हिस्टोग्राम. सो हमने जो भी कुछ 2000 कस्टमर्स के डेटा को यहाँ पे सर्वे में लिया था उसको हमने यहाँ ग्राफिकली मोड के अंदर इस तरह से हिस्टोग्राम ने हमें प्लॉट किया. सो हिस्टोग्राम क्या करता है, हमारे जो भी कुछ डेटा है उसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करता है और यहाँ से हमें बहुत क्लियरली ये पता चलता है कि हमारे जो मेजोरिटी ऑफ द कस्टमर है जो अनहैप्पी है वो यहाँ पे ही है. मतलब ऑलमोस्ट इसको हम ऐड करें तो 60% हमारे जो कस्टमर्स है वो हमारे अनहैप्पी है.
ये चीज से हम कुछ अंदाजा लगा सकते हैं कि क्यों हमारी कंपनी का सेल ये ईयर में हमारा डाउन गया है. ये कस्टमर हैप्पी नहीं है, तो दे आर जस्ट नॉट गोइंग टू बाय अवर प्रोडक्ट्स. सो यहाँ से हमें ये पता चलता है कि हमारे कस्टमर्स हैप्पी नहीं है. तो नाउ हमें ये भी आगे जाना है कि हमारे कस्टमर्स क्यों हैप्पी नहीं है. ठीक है, सो हमें सबसे पहले ये पता चला, मेरा हमारा मेन कॉजेज आ गया कि हमारे कस्टमर हैप्पी नहीं है. अभी हमें आइडेंटिफाई करना है कि क्यों हैप्पी नहीं है. तो पहले हिस्टोग्राम के बारे में कुछ देख लेते हैं. व्हाट इज हिस्टोग्राम? सो हिस्टोग्राम इज अ ग्राफ विच रिप्रेजेंट्स फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑब्जर्वेशंस ऑफ अ रेंज ऑफ ऑब्जर्वेशन. तो यहाँ पे हमें दिखाता है कि एक्सट्रीमली अनहैप्पी कस्टमर्स है इतने, अनहैप्पी कस्टमर्स इतने है, देन एक्सट्रीमली हैप्पी कस्टमर्स इतने है. तो हमारे जो रेंज रहते हैं, इंटरवल्स रहते हैं, हमारा जो ग्रुप रहता है उसकी जो फ्रीक्वेंसी है उसको रिप्रेजेंट करता है हिस्टोग्राम. हिस्टोग्राम को कार्ल पियर्सन ने 1891 में डेवलप किया था एंड इट इज यूज फॉर द क्लासिफिकेशन ऑफ अवर डेटा. सो ये हमारे अलग अलग क्लासेस है और वो हमारे डेटा को हमने क्लास के हिसाब से क्लासिफाई किया है. हिस्टोग्राम को कब यूज करना है? सो व्हेन यू हैव अ न्यूमेरिक डेटा देन यू कैन यूज हिस्टोग्राम. जब आपको आपके डेटा का डिस्ट्रीब्यूशन देखना है, तो आपका डेटा का क्लासिफिकेशन को आइडेंटिफाई करना है, उसको समझना है, तो वो टाइम पे आप हिस्टोग्राम को इस्तेमाल कर सकते हो. देन आपको अलग अलग टाइम के डेटा को कंपेयर करना है, देन ऑल्सो यू कैन यूज हिस्टोग्राम. देन आपके डेटा को आपको अच्छे से रिप्रेजेंट करना है, कम्युनिकेट करना है, तो आप हिस्टोग्राम का इस्तेमाल कर सकते हो. हिस्टोग्राम अगर आप इस्तेमाल करते हो तो आपका जो कम्युनिकेशन है वो आप अच्छे से इफेक्टिवली कम्युनिकेट कर सकते हो. उससे बेनिफिट क्या है? सो हिस्टोग्राम को कंस्ट्रक्ट करना, उसको बनाना बहुत ही सिंपल है. आप एक्सेल में भी इसको बना सकते हैं, मिनीटैब के अंदर भी बना सकते हैं, और जो अलग अलग सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल है, काफी सारे सॉफ्टवेयर्स के अंदर ये बना सकते हो. सो ये बहुत ही ईजी है उसको कंस्ट्रक्ट करना. देन ये बहुत ही ईजी है अलग अलग डेटा को समझना. तो इट्स फ्रीक्वेंसी ऑफ अकरेंस, ये हर एक कैटेगरी वाइज, हर एक क्लासिफिकेशन वाइज, हाउ मेनी टाइम्स दैट प्रॉब्लम अकर्स, एंड वी कैन जस्ट बाइफरकेट और कैटेगराइज अवर प्रॉब्लम्स और कॉजेस, राइट, फ्रॉम टेबुलर टू ग्राफिकल मोड. इट हेल्प्स टू विजुलाइज अवर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डेटा. तो जैसे आगे बताया कि हमें हमारे डेटा को डिस्ट्रीब्यूशन को समझने के लिए बहुत ही हमारे इम्पॉर्टेंट चीज है, और हम इजीली उसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं. एंड हम उसकी जो स्क्यूनेस है, मतलब जो हम बेलसेप कव बनाते हैं और उसके ऊपर से हमें जो उसका स्क्यूनेस मिलता है कि दिस इज लेफ्ट स्क्यू और राइट स्क्यू और विच टाइप ऑफ डेटा वी हैव, सो उसके लिए हमें हिस्टोग्राम काफी अच्छी तरह से हेल्प करता है. सो व्हाट आर द एलिमेंट्स ऑफ हिस्टोग्राम? जब भी आप हिस्टोग्राम को क्रिएट करेंगे तो आपको इस तरह से कुछ हिस्टोग्राम दिखेगा, जहां पे ये जो दिख रहा है, दिस इज द टाइटल ऑफ द हिस्टोग्राम, दिस इज कॉल्ड एज अ वर्टिकल एक्सिस ऑफ द हिस्टोग्राम, दिस इज अ हॉरिजॉन्टल एक्सिस ऑन विच वी ऑलवेज प्लॉट अवर कैटेगरिकल डेटा, देन दिस कॉलम्स आर कॉल्ड एज अ बार और बीन्स, एंड दिस इज द नंबर्स विच हैव मेंशन इज कॉल्ड एज अ डेटा लेबल. सो इसके ऊपर से हम हमारे हिस्टोग्राम को एनालाइज कर सकते हैं, कुछ इंटरप्रिट कर सकते हैं. भाई आप कभी भी हिस्टोग्राम को क्रिएट करेंगे तो कुछ अलग अलग मोस्ट कॉमन शेप्स आपको देखने को मिलेंगे. सो एक आपको इस तरह से हिस्टोग्राम दिख सकता है जिसको बोलते हैं बेल शेप कव. सो अगर आप यहाँ पे कुछ कव जैसा बनाते हो इसके ऊपर, सो इस तरह से अगर हम ये कव बनाते हैं स्टैटिस्टिकली, सो ये इस तरह से कुछ कव बनेगा. मतलब हमारा जो डेटा है वो नॉर्मल डेटा है, दिस इज बेल शेप कव. ठीक है, सेकंड शेप आपको कभी कभी मिल सकता है बाई मॉडल. सो बाई मॉडल कैसे, बाई मॉडल किसे बोलते हैं? सो देयर इज अ टू पीक. तो यहाँ पे आप अगर कव बनाते हो तो कुछ इस तरह से आपका कव बन सकता है. तो उसमें दो बार पीक आता है, जो अपर पॉइंट जो आपका मिलता है वो दो बार आता है, दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड एज अ बाई मॉडल. देन समटाइम्स आप जब भी हिस्टोग्राम को क्रिएट करेंगे तो आपको शायद इस तरह से कुछ डेटा मिल सकता है, जो आपको इस तरह से आपका आ सकता है. सो दिस इज कॉल्ड एज अ राइट स्क्यू डेटा. मतलब आपका जितना भी डेटा है, मेजोरिटी ऑफ द डेटा आर प्लॉटेड ऑन राइट साइड ऑफ योर प्लॉटिंग एरिया, सो इट इज कॉल्ड एज अ राइट स्क्यू हिस्टोग्राम.
And this is the opposite side of this histogram, that is latitude data. Agar aapka jo data plot kiya hai, that is on left hand side of your plotting, then it is called as a latitude data. So ye samajhne ke liye bhi hume histogram help karta hai. So यहाँ पे हमें ये पता चल गया कि हमारे जो कस्टमर्स है वो अनहैप्पी है, 60% जितने कस्टमर्स है हमारे अनहैप्पी है. सो अगेन उसके reasons को आइडेंटिफाई करने के लिए कंपनीज ने अगेन डिसाइड किया कि अगेन हम सर्वे करेंगे ये 60% कस्टमर्स का जिन्होंने बताया कि वो हैप्पी नहीं है. ठीक है, मतलब हमें तभी पता चलेगा कि कस्टमर हैप्पी क्यों नहीं है. ये जानने से हमारा काम कंप्लीट नहीं होता कि 60% हैप्पी नहीं है, पर उन लोगों को हमें हैप्पीनेस में कन्वर्ट करने के लिए, मतलब हमारा जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें उसकी रूट कॉजेज तक जाना पड़ेगा. तो वो रूट कॉजेज तक जाने के लिए कंपनी ने अगेन डिसाइड किया कि हम रिसर्वे करेंगे वो कस्टमर्स का. सो ये सारे जो सर्वे किया उसके अंदर से ये कुछ अलग अलग रीजंस निकल के आए जिसकी वजह से कस्टमर्स हैप्पी नहीं है. मतलब अगेन 60% कस्टमर का सर्वे किया, उन लोगों को पर्टिकुलरली पूछा गया कि आप कौन सी रीजन की वजह से, व्हाट इज द एस्पेक्ट ऑफ योर व्हिच इज व्हाट इज द एस्पेक्ट ड्यू टू व्हिच यू आर अनहैप्पी. सो कुछ कस्टमर्स ने बताया कि डिलीवरी हमें टाइम पे नहीं मिला था, कुछ ने बताया कि हमारा एक्सपीरियंस, यूजर एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था, मतलब हम जहाँ पे खरीदने गए थे तो आपके बंदे ने अच्छे से बात नहीं किया था, अच्छे से प्रोडक्ट का अंडरस्टैंडिंग नहीं दिया था. तो ये सारी चीज जो रहती है दैट इज यूजर एक्सपीरियंस. उसके बाद तीसरा हमारे पास आया कि आपके पास वेराइटी ऑफ रेंज अवेलेबल नहीं था, मतलब आपके पास 2-3 ही मॉडल थे वो प्रोडक्ट के लिए, तो वो हमें अच्छे नहीं लगे, आपको ज्यादा रेंज होना चाहिए, दैट इज द वन रीजन. देन आपके प्रोडक्ट की वैल्यू बहुत ज्यादा थी, उसकी वजह से कस्टमर ने खरीदे नहीं या फिर वो हैप्पी नहीं थे उसके. तो ये सारे कुछ रीजंस यहाँ से आइडेंटिफाई हुए जिसकी वजह से कस्टमर हैप्पी नहीं थे. अभी कंपनी के सामने एक अगेन क्वेश्चंस खड़ा हुआ कि ये सारे प्रॉब्लम्स को अगर हमें सॉल्व करना है, रिजोल्व करना है, तो सबसे पहले हमारे उसके पीछे टाइम कितना जाएगा. सो हाउ मच टाइम रिक्वायर टू एड्रेस ऑल द रीजंस. अगर हम ये सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना चाहते हैं तो हमें कितना टाइम जाएगा, राइट. सेकंड वन इज Which reasons to be addressed. So, सबसे पहले कौन से प्रॉब्लम को हमें, कौन से रीजन को हमें टैकल करना चाहिए, ये सेकंड क्वेश्चन उनके सामने खड़ा हुआ. देन उनको ये आइडेंटिफाई करना था कि इसमें से सबसे ज्यादा पोटेंशियल कॉज कौन सा है, सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन देने वाला रीजन कौन सा है जिसकी वजह से कस्टमर्स हैप्पी नहीं है. सो इसके ऊपर से जो डेटा कलेक्ट किया था उसको अगेन उन लोगों ने कुछ प्लॉटिंग किया, और उसके ऊपर से जो हमारा थर्ड क्वालिटी कूल है पैरेटो एनालिसिस और पैरेटो चार्ट, वो डेटा को उन लोगों ने पैरेटो चार्ट में कन्वर्ट किया, और उसके ऊपर से उनको ये तीन क्वेश्चंस का आंसर मिला. सो पैरेटो चार्ट और पैरेटो एनालिसिस क्या है, तो उन लोगों ने जो 60% कस्टमर्स का एनालिसिस किया, तो ये उनका डेटा इस तरह से उन लोगों ने प्रिपेयर किया. तो हर एक रीजन के सामने उनके कितने कंप्लेंट्स है, मतलब ऑन टाइम डिलीवरी के कितने कंप्लेंट्स है, यूजर एक्सपीरियंस के कितने कंप्लेंट्स है, उसी तरह से हर एक कंप्लेंट का उन लोगों ने यहाँ से प्लॉटिंग किया, और उनका क्यूमुलेटिव इफेक्ट देखने के लिए क्यूमुलेटिव परसेंटेज को यहाँ पे कैलकुलेट किया, और उसको यहाँ पे पैरेटो चार्ट के अंदर यहाँ से इस तरह से उसको प्लॉटिंग किया. तो अभी कंपनी को, मैनेजमेंट को ये समझने के लिए इजी हो गया कि कौन से प्रॉब्लम या फिर कौन से रीजन के ऊपर उन लोगों को सबसे पहले फोकस करना चाहिए, कितना उनको टाइम इन्वेस्ट करना चाहिए इसके ऊपर. तो यहाँ पे हमें ये अब देखे तो ये पता चलता है कि 80% ऑफ प्रॉब्लम हमारे जो है सो वो पहले दो रीजंस की वजह से ही है. मतलब पैरेटो चार्ट और पैरेटो एनालिसिस का प्रिंसिपल क्या है, 80-20 रूल. तो वो जनरली क्या बोलता है कि आपकी प्रोसेस के अंदर, आपकी प्रोडक्ट के अंदर 80% जो प्रॉब्लम्स है उसके पीछे के जो कॉजेस आपको निकल के मिलेंगे वो 20% कॉजेस होंगे. अगर आप 20% कॉजेस के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करते हो, उसको रिजोल्व करते हो, सो आप 80% अप टू द 80% प्रॉब्लम को रिजोल्व कर सकते हो. सो यहाँ पे हम ये प्लॉटिंग करने से हमें पता चलता है कि अगर हम ये दोनों ऑन टाइम डिलीवरी एंड यूजर एक्सपीरियंस के रीजंस के ऊपर हम अगर फोकस करें इमीडिएटली, तो हम 80% ऑफ द प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, रिजोल्व कर सकते हैं. सो हमारा मेजोरिटी ऑफ द प्रॉब्लम यहाँ से सॉल्व हो जाएगा.
सेकंड थिंग, ये दोनों प्रॉब्लम सॉल्व करते करते आपको काफी सारी चीज, मतलब ये बाकी के जो रीजंस है कुछ हो सकते हैं कि आपके इसको इम्प्रूव करने के साथ साथ में आपके ये कुछ प्रॉब्लम्स भी एलिमिनेट हो जाए, जैसे कि यूजर एक्सपीरियंस आपका जो है, तो उसके अंदर एक चीज ये भी हो सकती है कि अगर हम कहीं पे ऑनलाइन पेमेंट कर रहे हैं और जो पेमेंट गेटवे है अपने बार बार वो बैड सर्वर का एरर दे रहा है, सो अल्टीमेटली कनेक्टेड विद द पेमेंट इश्यू, राइट? सो इट इज कॉल्ड एज अ यूजर एक्सपीरियंस. तो यूजर का एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा था, पर वो एक्सपीरियंस किसी वजह से अच्छा नहीं था क्योंकि उनको पेमेंट में इश्यू आ रहा था. तो अगर हम इसको भी टैकल करते हैं तो ये प्रॉब्लम भी आपका सॉल्व होने के चांसेस है या फिर वो कम होने के चांसेस है. सो पहले ये दोनों के ऊपर हमें कॉन्सेंट्रेट करना है. सो ये जो पैरेटो चार्ट है उसका जो पावर है पैरेटो चार्ट का, ये है कि हमें पोटेंशियल कॉजेज को वेरी इफेक्टिवली और अच्छे से हमें ये दिखाता है, रिप्रेजेंट करके देता है ग्राफिकली कि हमें क्या डिसीजन लेना चाहिए. जो पैरेटो चार्ट क्या है, इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ बार चार्ट एंड अ लाइन चार्ट. सो जब भी आप पैरेटो चार्ट को क्रिएट करेंगे, सो ये सारे बार्स दिख रहे हैं, बीन दिख रहे हैं आपको, और यहाँ पे जो दिख रहा है ये लाइन. सो ये कॉम्बिनेशन ऑफ टू चार्ट है, बार चार्ट एंड लाइन चार्ट. लाइन चार्ट जो है आपको क्यूमुलेटिव परसेंटेज, जो आपके रीजन है उसके क्यूमुलेटिव परसेंटेज को रिप्रेजेंट करता है, और आपका जो बार चार्ट है वो आपके जो प्रॉब्लम कितनी बार अकर हुए, फ्रीक्वेंसी ऑफ योर प्रॉब्लम जो है उसको रिप्रेजेंट करता है. देन आपका जो डेटा रहता है उसको आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना रहता है सबसे पहले, देन आप पैरेटो चार्ट को क्रिएट कर सकते हो. पैरेटो चार्ट इज बेस्ड ऑन 80-20 प्रिंसिपल विच आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन, एंड इट इज डेवलप्ड बाय विल्फ्रेडो पैरेटो. सो इसका नाम पैरेटो चार्ट या फिर पैरेटो एनालिसिस किस तरह से पड़ा, सो ये चार्ट को, ये टेक्निक को, ये टूल को जिसने डेवलप किया है उसका नाम था विल्फ्रेडो पैरेटो. तो उनके नाम के ऊपर से ये चार्ट को, ये एनालिसिस को नाम दिया गया है पैरेटो चार्ट या फिर पैरेटो एनालिसिस. अभी पैरेटो चार्ट या उसको पैरेटो एनालिसिस को आप कब यूज करना है, सो व्हेन, जब भी आपको आपके रीजंस या फिर कॉजेस के क्यूम्युलेटिव इंपैक्ट को आइडेंटिफाई करना है, एनालाइज करना है, सो वो टाइम पे आपको पैरेटो एनालिसिस का इस्तेमाल करना चाहिए. दूसरी चीज, आपको जब प्रायोरिटाइज करना है आपकी कॉजेस और रीजंस को कि किसके ऊपर आपको पहले अटैक करना चाहिए, उसके ऊपर पहले आपको एक्शन प्लान बनाना चाहिए, तो वो टाइम पे आपको पैरेटो चार्ट का इस्तेमाल करना चाहिए. और जब भी आपको कुछ डिसीजन लेना है, मतलब हमें एक प्रोजेक्ट करना था हमारी प्रोसेस इंप्रूवमेंट के ऊपर, सो हम कहाँ से चालू करें, कौन सी प्रोसेस के ऊपर कहाँ पे कॉन्सेंट्रेट करें, सो वो डिसीजन लेने के लिए हम पैरेटो चार्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं. जैसे कि हमारी केस स्टडी में हमें एक रोड मैप मिल गया कि हमें कॉन्सेंट्रेट करना है ऑन टाइम डिलीवरी के ऊपर और यूजर एक्सपीरियंस के ऊपर. सो हमें यहाँ से एक डिसीजन मिल गया कि हमें कौन से रोड मैप के ऊपर जाना है, कहाँ प्रोजेक्ट हमें करना चाहिए. और ये कहाँ से आया, हमारे डेटा के ऊपर से, मतलब हमने किसी परसेप्शन के हिसाब से डिसाइड नहीं किया है, हमने कोई डेटा के बेस के ऊपर से डिसाइड किया. तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हम डेटा के ऊपर से कुछ डिसीजन यहाँ पे ले रहे हैं. देन पैरेटो चार्ट का बेनिफिट्स क्या है, अगेन बहुत ही इजी है इसको कंस्ट्रक्ट करना, आप एक्सेल के अंदर भी इसको कंस्ट्रक्ट कर सकते हो और बाकी सारे अलग जो सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल है उसके थ्रू भी इसको क्रिएट कर सकते हो. देन आप जब भी पैरेटो चार्ट को बनाएंगे तो आपकी जो वाइटल फ्यू कॉजेस है, मतलब जो भी सबसे ज्यादा आपके प्रॉब्लम के ऊपर इफेक्ट कर रही है, उसको आइडेंटिफिकेशन करना बहुत ही ईजी हो जाएगा. ये बहुत ही सिंपल टूल है और इफेक्टिव भी बहुत है डिसीजन को लेने के लिए, एंड ये आइडेंटिफाई मतलब हेल्प करता है आपको रूट कॉजेस को आइडेंटिफाई करने के लिए. सो जब भी आप हिस्टोग्राम को क्रिएट करेंगे, सो दिस इज द टाइटल ऑफ हिस्टोग्राम. हिस्टोग्राम में दो वर्टिकल एक्सिस रहेंगे, दिस इज प्राइमरी वर्टिकल एक्सिस जहां पे हम हमारी फ्रीक्वेंसी को प्लॉटिंग करेंगे, दिस इज सेकेंडरी वर्टिकल एक्सिस जहां पे हमारी प्रॉब्लम के कॉजेस के क्यूमुलेटिव इफेक्ट यहाँ पे प्लॉट हो गए, और ये हमारे वर्टिकल एक्सिस है जहाँ पे हम हमारे रीजंस है या फिर हमारे जो कॉजेस है उसको हम यहाँ पे प्लॉट करेंगे. सो यहाँ पे हमें ये चीज पता चल गया कि हमें ये दो जो हमारे प्रॉब्लम्स है, ऑन टाइम डिलीवरी एंड यूजर एक्सपीरियंस, तो उसको हमें कॉन्सेंट्रेट करना है. अभी हमें आगे ये आइडेंटिफाई करना है कि ये दो कॉजेस किसकी वजह से आ रहे थे.
तो उसके लिए हम सबसे पहले यूज कर सकते हैं ब्रेनस्टॉर्मिंग का, ताकि हमें कुछ डेटा मिल सके कि ये जो प्रॉब्लम्स है वो प्रॉब्लम्स क्यों हमारे प्रोसेस के अंदर आ रहे हैं, ठीक है। उसके लिए कुछ ब्रेनस्टॉर्मिंग किया और उसके ऊपर से कुछ डेटा कलेक्शन किया, और डेटा कलेक्शन करने के बाद हमने उसको अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड करके उसको हमें इनपुट में लिया टू कंस्ट्रक्ट कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम। सो हमारा नेक्स्ट जो क्वालिटी टूल है उसको बोलते हैं कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम, मतलब उसका जो नेम है कॉज एंड इफेक्ट, जितनी भी हमारी कॉजेज है उसका इफेक्ट हमें किस तरह से मिल रहा है, कहाँ पे हमारा इफेक्ट आ रहा है, इसीलिए उसको बोलते हैं कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम। तो जो भी हमारा कुछ प्रॉब्लम हमें मिला उसको हमने यहाँ पे डिवाइड किया। सो इसको अगर हम एनालाइज करें तो इसको बोलते हैं वाई इज इक्वल टू एफ एक्स। वाई मतलब आपका जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, आपका जो इश्यू है वो। सो यहाँ पे हमने क्या किया है, हमारी जो मेन जो दो प्रॉब्लम्स मिले थे, नॉट एबल टू डिलीवरी ऑन टाइम, मतलब हमारी जो डिलीवरी का प्रॉब्लम था, सो उसके लिए अलग से कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम बनेगा। एंड हमारा सेकंड जो रीजन था यूजर एक्सपीरियंस, उसके लिए भी एक अलग से कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम क्रिएट होगा। यहाँ पे ये प्रॉब्लम पर्टिकुलर हमारे ये प्रॉब्लम के लिए कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम किया। उसके लिए अलग अलग कैटेगरी आया, जैसे कि आप 6M का इस्तेमाल कर सकते हो, 4P का इस्तेमाल कर सकते हो। अलग अलग टेक्निक्स अवेलेबल है कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम के लिए। आपके प्रोसेस के हिसाब से जो अप्रोप्रिएट है वो आप टेक्निक वहां पे यूज कर सकते हो। यहाँ पे क्या है, हमने मेन 4 कॉजेस के अंदर हमारे जो ब्रेनस्टॉर्मिंग में हमारे जो कॉजेस निकल के आए उसमें से हमें ये आइडेंटिफाई हुआ कि जितने भी हमारी कॉजेस है वो बाइफरकेट होती है मशीन के अंदर, मटेरियल के अंदर, मेथड के अंदर एंड मैन के अंदर। मतलब हमने ये आइडेंटिफाई किया ब्रेनस्टॉर्मिंग के दौरान कि हमारे प्रोसेस के अंदर ब्रेकडाउन्स बहुत ज्यादा आते हैं, ठीक है, बहुत फ्रिक्वेंटली आते हैं। यहाँ पे हमने सबसे पहले कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को कंस्ट्रक्ट कैसे किया, सबसे पहले आपको यहाँ पे एक लाइन को ड्रॉ कर देना है और आपका जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है उसको लिख देना है। देन आपकी जो मेन जो कॉजेस थी वो कॉजेस को आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है, ये 4 को। देन आपको ब्रेनस्टॉर्मिंग के दौरान जो भी कुछ मिला है, मतलब ये आपकी कैटेगरीज हो गई, और अभी आपको उसके सब कॉजेस के अंदर आइडेंटिफाई करना है, जाना है। मतलब सबसे पहले हमने आइडेंटिफाई किया कि हमारे जो ब्रेकडाउन से बहुत आ रहा है, तो ब्रेकडाउन इज रिलेटेड टू मशीन, तो हमने मशीन के जो कॉजेस है उसके सब कॉजेस में फ्रीक्वेंटली ब्रेकडाउन को ऐड किया। देन हमारे जो मशीन है, तो हमारे जो स्टोरेज ऑफ टूल्स है, हमारे पास स्पेस की कमी थी, हमारे पास मशीन इतना इफेक्टिव नहीं था, तो हमारे टूल्स जो है वो हम अच्छी तरह से स्टोर नहीं कर पाते थे, सो दैट इज ऑल्सो अगेन इश्यू ऑफ रिलेटेड टू मशीन, तो हमने यहाँ पे डाल दिया। एंड उसी तरह से जितने भी हमने कॉजेज आइडेंटिफाई किए उसको हर एक कैटेगरी में डिवाइड किया, और इसको इस तरह से हमने कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को क्रिएट किया। यहाँ से हमें समझना इजी पड़ेगा कि हमें फर्दर कौन से कॉज के ऊपर ज्यादा आइडेंटिफाई करना है। मतलब यहाँ से हम रिलेशनशिप चेक करेंगे कि हर एक हमारा जो सब कॉजेज है उसका ये प्रॉब्लम के साथ में कितना रिलेशन है, मतलब ये प्रॉब्लम जो ब्रेकडाउन का प्रॉब्लम है हमारे डिलीवरी के ऊपर कितना हमें अफेक्ट करता है। फॉर एग्जाम्पल, आपने 1 महीना का डेटा को आइडेंटिफाई किया, कलेक्ट किया, जो आपके पुराने पास पुराने डेटा था या फिर करंट डेटा को आपने आइडेंटिफाई किया, उसके ऊपर से एनालाइज किया कि 1 महीने में समझो आपके 200 वर्किंग आवर्स है, और उसमें से आपको 25 आवर्स तो ऐसे निकल गए कि जिसमें आपका ब्रेकडाउन मशीन ब्रेकडाउन में था। सो अल्टीमेटली क्या हो गया, आपका जो 25 आवर्स का प्रोडक्टिविटी था वो लॉस हो गया, और उसकी वजह से आप ऑन टाइम डिलीवरी नहीं दे पाए। हम हर एक ये रीजन जो हमें मिले हैं उसका हम हमारे प्रॉब्लम स्टेटमेंट के साथ में उसको हम उसका कोरिलेशन, उसका रिलेशन क्या है वो हम उसको चेक करेंगे, और उसके बेस के ऊपर हम आगे फर्दर काम करेंगे। सो कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम क्या है, तो ये हमें हेल्प करता है आइडेंटिफाइंग द रूट कॉजेस ऑफ एनी प्रॉब्लम इन कैटेगरी। सो कैटेगरी क्या हो गया, हमारा मैन, मशीन, मटेरियल, मेथड जो हो गया वो हमारा मेन कैटेगरी हो गई। एंड उसके अंदर हमने जो कॉजेस को आइडेंटिफाई किया, दैट इज कॉल्ड एज अवर रूट कॉजेस और सब कॉजेस। सो कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, मतलब ये सारी डिटेल्स कहाँ से मिलेगी, तो इसके लिए आपको ब्रेनस्टॉर्मिंग टूल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो कभी कहीं कहीं पे आप अगर
सेवन क्वालिटी टूल्स को रिफर करेंगे तो कुछ कुछ डॉक्यूमेंट के अंदर ब्रेनस्टॉर्मिंग को भी सेवन क्वालिटी टूल्स का हिस्सा बताया गया है। ठीक है, सो ब्रेनस्टॉर्मिंग डायरेक्टली वैसे देखने जाए तो सेवन क्यूसी का पार्ट नहीं है, पर इट इज अ सपोर्टिव टूल। सो ये जरूरी है कि आपको कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को रन करने के लिए आपको सपोर्ट की जरूरत पड़े, एंड दैट सपोर्ट कैन बी प्रोवाइडेड बाय द ब्रेनस्टॉर्मिंग टूल। सो इट इज ऑल्सो वन डेटा कलेक्शन टूल यू कैन से। सो जैसे मैंने बताया कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को क्रिएट करने के लिए आप 6M का इस्तेमाल कर सकते हो, 4S का इस्तेमाल कर सकते हो, 7P मेथड का यूज इस्तेमाल कर सकते हो। देन इसके ऊपर से हमें क्या इवेल्युएशन मिलेगा, वाई इज इक्वल टू एफ एक्स, दैट मीन्स वाई दैट मीन्स अवर प्रॉब्लम स्टेटमेंट, एंड एक्स मतलब हमारे जो इंडिविजुअल हर एक जो हमारी जो कॉजेस है दैट इज एक्स। एंड ये टूल को डेवलप किया था प्रोफेसर डॉक्टर कोरू इशिकावा ने। कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को कब यूज करना चाहिए, तो जब भी आपको जो प्रॉब्लम जो आपका है वेरी क्लियर हो, आपका जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है वो आपके पास में बहुत ही क्लियर है, तभी आपको कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को इस्तेमाल करना चाहिए। मतलब हमने स्टार्टिंग में ही सबसे पहले अगर कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को क्रिएट कर दिया होता तो पॉसिबिलिटी है कि हमारे पास अच्छे से अभी जितने अच्छे से हमें स्टेप बाय स्टेप सिस्टमेटिकली हम जहां तक पहुंचे हैं, सो शायद वहां पे हमें इतना क्लियरली डेटा कलेक्शन नहीं मिले, इनपुट्स रूट कॉजेस का नहीं मिले। ये जरूरी नहीं कि आपको ये सीक्वेंस में ही यूज करना है, जरूरत के हिसाब से आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो। देन आपको रूट कॉजेस को आइडेंटिफाई करने के लिए कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम का इस्तेमाल कर सकते हो। आपकी आपकी जितनी भी कॉजेस है उसको कैटेगरी में डिवाइड करने के लिए, मतलब कैटेगरी वाइज आपको देखना है कौन सी कैटेगरी में ज्यादा इश्यू आ रहा है, तो वो टाइम पे भी आप कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम का इस्तेमाल कर सकते हो। एंड अगेन आपको डिसीजन लेना है बेस्ड ऑन डेटा, देन ऑल्सो यू कैन यूज कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम। तो यहाँ पे डेटा एंड डिसीजन मेकिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। इससे बेनिफिट क्या मिलेगा, आपको एक ही सिंगल व्यू में पता चलेगा कि आपकी कितनी कितनी अलग अलग कॉजेज है, और वो कॉजेज जो है वो अलग अलग कौन सी कैटेगरी के ऊपर कॉन्सेंट्रेट कर रही है। मतलब आपको मैन पावर को इम्प्रूव करने की जरूरत है, आपको आपकी रिसोर्सेज मतलब मशीन्स को इम्प्रूव करने की जरूरत है, या फिर आपके जो इनपुट मटेरियल्स आ रहे हैं उसके अंदर आपको इम्प्रूव करने की जरूरत है। सो ये आपको सिंगल स्क्रीन व्यू के ऊपर कुछ आइडेंटिफिकेशन मिलता है जिसके ऊपर से आप आगे आपका रोडमैप आपका प्लान प्रिपेयर कर सकते हो। अगेन कॉन्सेंट्रेट आपको हेल्प करता है कैटेगरी वाइज कॉजेस को कॉन्सेंट्रेट करने के लिए, बहुत ही इफेक्टिव टूल है डिसीजन लेने के लिए। एंड सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे आपको आपके जितने भी टीम के मेंबर्स है, आपके प्रोसेस के अंदर इन्वॉल्व पीपल है, वो सारे मेंबर्स को यहाँ पे इन्वॉल्व होना पड़ेगा। मतलब ब्रेनस्टॉर्मिंग के टाइम पे आपको सभी को साथ में लेके चलना है, ताकि अलग अलग जो प्रोसेस के ऊपर काम कर रहे हैं और जो उनको मॉनिटर कर रहे हैं, दोनों एंगल से आप वो सारी चीज को वो सारी कैटेगरी को आप आइडेंटिफाई कर सको, और अच्छे से अच्छे जितने भी पॉसिबल रीजंस कॉजेस है आप कलेक्ट कर सको। सो यहाँ पे ये टूल में आपको जो आपके पीपल्स है उसको इन्वॉल्वमेंट करना है, उसको इन्वॉल्व करना है। सो ये जो है जितने भी हमने ग्रीन कलर में राउंड किए हैं उसको बोलते हैं कॉजेज और अवर कैटेगरीज। जो रेड कलर से हम मैंने रेड कलर के ऊपर जितने भी चीज लिखे है उसको बोलते हैं सब कॉजेज। ये हमारा हो गया प्रॉब्लम स्टेटमेंट। ठीक है, सो हम अगर इसको y इज इक्वल टू एफ एक्स में देखे, ठीक है, सो ये हमारा y हो गया, दिस इज अवर y, एंड ये हमारा हर एक x हो गया। सो एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री एक्स फोर एंड सो ऑन। सो हमें हर एक x को y के सामने अभी कंपेयर करना है कि कौन सा x हमारे y के ऊपर ज्यादा इंपैक्ट डाल रहा है। सो उसके लिए हम यूज करेंगे स्कैटर डायग्राम का। सो रिलेशनशिप चेक करने के लिए हम स्कैटर डायग्राम का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि हमने हर एक हमारा जो x था वो एक्स हमने यहाँ पे आइडेंटिफाई किया कि हमारा जो मटेरियल है हमें हमारे जो डिलीवरी है सप्लायर से वो हमें लेट आ रही है, जिसका हमें चेक करना है कि ये डिलीवरी का इम्पैक्ट हमारी लेट डिलीवरी के ऊपर कितना आ रहा है। सो यहाँ पे एग्जांपल के लिए मैंने एक एक ही लिया है, सभी के लिए यहाँ पे स्कैटर प्लॉट बना के डिस्प्ले नहीं किया है, पर
जब भी आप प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करते हो तो आप ये सभी का आपको स्कैटर प्लॉट के ऊपर मतलब रिलेशनशिप चेक करना है, और कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम भी आपके जितने भी पोटेंशियल कॉजेज आप आइडेंटिफाई करते हो वो सभी के लिए आपको पैरेटो कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को कंस्ट्रक्ट करना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने एक ही रीजन के लिए स्कैटर डायग्राम को डेवलप किया है, दैट इज हमें कस्टमर के वहां से सॉरी सप्लायर के वहां से हमें डिलीवरी लेट मिल रही है। अभी उसको भी हमने बाइफरकेट किया कि अगर हमारा सप्लायर है हमें एक दिन लेट डिलीवरी देता है उसके कमिटमेंट के हिसाब से, तो कंपैरेटिवली हमने हमारे कस्टमर को कितना लेट डिलीवरी उसके सामने दिया है। तो ये पूरा डेटा कलेक्शन हुआ इसके लिए, अगर पहले से डेटा अवेलेबल था देन यू कैन एनालाइज दैट, अगर ये मैनर में डेटा नहीं था तो हमने ये डेटा को कलेक्ट किया कि भैया कस्टमर ने हमें एक दिन सप्लायर ने हमें एक दिन मटेरियल लेट दिया तो हमने कस्टमर को कितना लेट डिलीवरी किया। सो ये हमारे कुछ क्राइटेरिया वहां से निकल के आए और उसके सामने इस तरह से हमने पूरा डेटा को कलेक्ट किया और ये डेटा को हमने ये स्कैटर प्लॉट के ऊपर प्लॉट किया। सो यहाँ पे हमें इजीली आइडेंटिफाई होता है कि जैसे जैसे सप्लायर के वहां से हमें लेट डिलीवरी आ रहा है तो हमारा जो कस्टमर को डिलीवरी है वो भी हमारा ज्यादा लेट हो रहा है। मतलब अगर सप्लायर हमें लेट डिलीवरी दे रहा है तो उसका सीधा सीधा इम्पैक्ट हमारा कस्टमर को डिलीवरी के ऊपर जा रहा है, ठीक है। सो इसको हमें आइडेंटिफाई अभी हमें क्या करना चाहिए, ये पॉजिटिव रिलेशन हो गया मतलब 24 आवर्स एक दिन हमें लेट डिलीवरी देता है तो हमारा इसको प्लॉट कैसे करेंगे इस तरह से, मतलब ये पहला डेटा लिया सो हमने इसको यहाँ पे ये एक दिन हो गया और ये हमारा हो गया 5 आवर्स तो यहाँ पे उसको प्लॉट करिए, दूसरा हो गया वन एंड हाफ डेज तो हमें 10 आवर्स सो अगेन यहाँ पे कुछ वन एंड हाफ डेज आएगा एंड 10 आवर्स एंड बाद में इससे ये लाइन के थ्रू हम उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सो हम देख सकते हैं जितना जितना हमारा टाइम बढ़ रहा है सप्लायर के वहां से वैसे वैसे हमारा कस्टमर का डिलीवरी भी ऊपर जा रहा है। सो अगेन यहाँ पे हम मेजर कर रहे हैं वाई इज इक्वल टू एफ एक्स के द्वारा। सो हमारी एक रीजन आया और उसका हमें जो वाई मतलब ये हो गया कि हम सप्लायर को कस्टमर को डिलीवरी देना कितना लेट कर रहे हैं और ये हो गया हमारा पहला एक्स। सो हमने एक्स वन के लिए स्कैटर प्लॉट को यहाँ पे डेवलप किया है। स्कैटर प्लॉट हमें क्या करता है, सो इट आइडेंटिफाइज रिलेशन बिटवीन टू वेरिएबल्स। दो वेरिएबल आपके कॉन्सर्न के है, सो नॉट एबल टू डिलीवरी ऑन टाइम टू कस्टमर एंड लेट डिलीवरी फ्रॉम वेंडर्स। तो ये दोनों के बीच में क्या रिलेशन है उसको हमें आइडेंटिफाई करके देता है। देन प्लॉट वन इंडिपेंडेंट वेरिएबल एट अ टाइम टू हैव बेटर आइडेंटिफिकेशन ऑफ इफेक्ट ऑन डिपेंडेंट वेरिएबल। मतलब ये रिकमेंडेड है कि आप हर एक रीजन के लिए अलग अलग स्कैटर प्लॉट को डेवलप करिए। उसका रीजन है कि आप यहाँ पे बहुत एक से ज्यादा इंडिपेंडेंट वेरिएबल को आप अगर प्लॉटिंग में लेते हो तो उसको समझना काफी डिफिकल्ट हो जाएगा कि कौन से वेरिएबल के सामने कौन सा वेरिएबल प्लॉट हो रहा है और उसका जो इफेक्टिवली आइडेंटिफिकेशन करना है वो आपके लिए काफी डिफिकल्ट हो जाएगा। तो ये एक रिकमेंडेशन है कि आप एक ही इंडिपेंडेंट वेरिएबल के लिए एक स्कैटर प्लॉट क्रिएट करें। स्कैटर प्लॉट का कब कब इस्तेमाल करना चाहिए, सो जब आपके पास टू न्यूमेरिकल पेयर डेटा हो, मतलब दोनों इंडिपेंडेंट वेरिएबल एंड डिपेंडेंट वेरिएबल दोनों आपके पास में न्यूमेरिक फॉर्म में हो, न्यूमेरिक डेटा अवेलेबल हो, वो टाइम पे आपको स्कैटर प्लॉट इस्तेमाल करना चाहिए। देन आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि डिपेंडेंट वेरिएबल आपका जो है, तो डिपेंडेंट वेरिएबल में हैव मल्टीपल वैल्यू फॉर ईच वैल्यू ऑफ इंडिपेंडेंट वेरिएबल। मतलब कि आपका जो डिपेंडेंट वेरिएबल है, जैसे कि डिपेंडेंट वेरिएबल आपका क्या हो जाएगा कि जो आपका फॉर एग्जांपल हम देखें तो टेम्परेचर एंड आइसक्रीम सेलिंग, तो आइसक्रीम सेलिंग जो है दैट इज अ डिपेंडेंट वेरिएबल एंड जो आपका टेम्परेचर हो जाएगा दैट इज इंडिपेंडेंट वेरिएबल, राइट। सो इस तरह से आपको आइडेंटिफाई करना है उसके रिलेशनशिप को। सो टू डिटरमाइन वेदर द टू वेरिएबल्स आर रिलेटेड और नॉट, सो आपको इसके रिलेशन वो पॉजिटिवली रिलेटेड है, नेगेटिवली रिलेटेड है, लिनियरली रिलेटेड है, सो उसको आपको आइडेंटिफाई करने के लिए स्कैटर प्लॉट का इस्तेमाल करना है। देन टू आइडेंटिफाई द पोटेंशियल कॉजेज ऑफ प्रॉब्लम, मतलब आप सारे
स्कैटर प्लॉट को क्रिएट कर देंगे और एक स्क्रीन के ऊपर आप सभी को प्लॉट करेंगे, तो आपको पता चलेगा कौन कौन से आपके वेरिएबल्स हैं जो आपकी प्रॉब्लम्स के ऊपर इफेक्ट करते हैं, जिसके ऊपर आपको कंसंट्रेट करना चाहिए, जिसका जिसका नेगेटिव रिलेशनशिप आ रहा है, या फिर मतलब आपको आइडेंटिफाई करना है कि ऑब्जेक्टिव के हिसाब से कि कौन से कॉजेस के ऊपर आपको अभी आगे कॉन्सेंट्रेट करना है, देन उसके बेनिफिट्स क्या क्या है। तो आपको रिलेशनशिप आइडेंटिफाई करके देता है दो वेरिएबल के बीच में, हेल्प्स टू डिटरमाइन द रेंज ऑफ डेटा, मतलब आपको मिनिमम पॉइंट से मैक्सिमम पॉइंट जो आपकी रेंज आई वहां से किस तरह से वो हर एक पॉइंट के ऊपर आपके वेरिएबल डिपेंडेंट वेरिएबल के ऊपर वो इम्पैक्ट कर रहा है उसको आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करके देता है। अगेन ये बहुत ही ईजी है कंस्ट्रक्ट करने के लिए, इसको इंटरप्रिट करना बहुत ही ईजी है। तो ये कुछ बेनिफिट है स्कैटर प्लॉट के। अब जब भी स्कैटर प्लॉट को क्रिएट करेंगे आपको कुछ ऐसे स्टेप्स मिल सकते हैं, जैसे कि हमने अभी जो देखा जो पॉजिटिव रिलेशनशिप था, मतलब जैसे जैसे आपका ये जो है इंडिपेंडेंट वेरिएबल बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे आपका डिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू भी बढ़ती जाती है, तो दैट इज अ पॉजिटिव कोरिलेशन। यहाँ पे देखिए नेगेटिव कोरिलेशन मिल रहा है आपको, सो दिस इज इस तरह से अगर जब भी शेप आएगा दैट इज कॉल्ड एज अ नेगेटिव कोरिलेशन और दिस इज अ नल, मतलब ये दो वेरिएबल के बीच में कोई रिलेशन नहीं दिख रहा है, सो दैट इज कॉल्ड एज अ नल कोरिलेशन। देन दिस इज लीनियर, मतलब पॉजिटिव और लीनियर में बहुत छोटा सा डिफरेंस है, ये भी बढ़ रहा है पर ये जो प्लॉटिंग हो रहा है वो प्लॉटिंग के बीच में हर एक ऑब्जर्वेशन के बीच में जितना डिफरेंस है उतना लीनियर में कम होगा, राइट। सो यहाँ पे देखिए काफी अलग अलग ये जो डिस्टेंस है और इसमें ये जो डिस्टेंस है वो आपका कम रहेगा, तो ये पॉजिटिव और लीनियर में हल्का सा डिफरेंस है। सेम नेगेटिव और इसके ये जो नेगेटिव है उसमें भी आपको इस तरह का कुछ मिल सकता है, मतलब नेगेटिव कोरिलेशन में भी आपका जो ऑब्जर्वेशंस के डिफरेंस है कम हो सकते हैं। देन हो रहा है एक्सपोनेंशियल कोरिलेशन हो सकता है, मतलब कुछ हद तक ये आपके ऊपर बहुत इंफेक्ट नहीं कर रहा है पर आपका जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है एक लेवल से ज्यादा बढ़ता है, देन इट मेजरली और सिग्निफिकेंटली इफेक्ट ऑन योर डिपेंडेंट वेरिएबल, सो वो टाइम पे आपको इस तरह से कव मिल सकता है। देन यू शेप, दैट मीन्स के जब इंडिपेंडेंट वेरिएबल का स्टार्टिंग पॉइंट होता है तो बहुत ही ज्यादा इम्पेक्ट रहती है, देन धीमे धीमे वो घटती जाती है एंड बात अगेन कुछ लेवल के बाद अगेन उसकी इफेक्ट बढ़ जाती है। सो अगर इस तरह से आपका डेटा मिलता है दैट इज कॉल्ड एज अ यू शेप कोरिलेशनशिप। अभी हमने ये चीज आइडेंटिफाई कर दिया कि हमें कुछ कुछ रीजंस अगेन मिल गए कि हमारा जो प्रोसेस है उसके अंदर ऑन टाइम डिलीवरी क्यों नहीं है। सो एक रीजन हमें ये मिला कि हमें ऑन टाइम डिलीवरी सप्लायर से नहीं मिल रही है, दूसरा प्रॉब्लम फॉर एग्जांपल हमें ये मिला कि हमारे मशीन के अंदर काफी सारे ब्रेकडाउन्स आ रहे हैं। सो अभी हम क्या कर सकते हैं उसको फर्दर आइडेंटिफाई करने के लिए, एनालाइज करने के लिए हम हमारे फ्लो चार्ट के ऊपर अभी कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं, मतलब ब्रेकडाउन ज्यादा आ रहा है या फिर हमारे कस्टमर के वहां से हमें सप्लायर के वहां से मटेरियल लेट आ रहा है। सो हम हमारी पूरी फ्लो चार्ट को पहले एक बार प्लॉट करें और जहां जहां पे जो जो चीज का इंटरेक्शन आ रहा है, जैसे कि हमने सबसे पहले सप्लायर को प्रोडक्शन परचेज ऑर्डर हमने सप्लायर को भेजा और हमने जो मटेरियल एक्सपेक्ट किया था, जैसे कि हमने पीओ आज दिया और हमने सप्लायर को बोला कि हमें नेक्स्ट 10 डेज के अंदर ये मटेरियल चाहिए, पर अभी सप्लायर का लीड टाइम ही 20 डेज का है, ठीक है। सो वहां पे क्या हो गया, हमारी प्रोसेस, हमने जो सप्लायर को इंटीमेशन देना था, परचेज ऑर्डर देना था, तो हमारी प्रोसेस में वो गैप आ गया। सो वो सारी चीज को आइडेंटिफाई करने के लिए आप आपकी प्रोसेस को फ्लो चार्ट में पहले डिफाइन करिए, जैसे कि ये हमारा पूरा फ्लो चार्ट हो गया एक, जैसे कि हमने सबसे पहले हमारे सप्लायर को रिक्वायरमेंट दिया कि हमें ये जो प्रोडक्ट है हमारी उसकी हमें जरूरत है। उसके बाद जब भी हमारा जो मटेरियल इन हुआ वो टाइम पे हमने मटेरियल का इंस्पेक्शन किया ताकि हमें प्रोसेस के दौरान मटेरियल की जो भी कुछ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं वो हम अगर आइडेंटिफाई पहले से कर दें
तो हमारी प्रोसेस के टाइम पे टाइम के हमारे जो प्रॉब्लम्स आते हैं मटेरियल के लिए वो हम टाइम सेव कर सकें। देन अगेन इसको हमने इनपुट में लिया, मतलब एक बार सप्लायर के वहां से इंस्पेक्शन किया, ओके हो गया, हमने स्टोर कर दिया। देन जब भी हमारा प्लानिंग था इसको इनपुट में लिया, इनपुट के ऊपर हमने कुछ प्रोसेस रन किए हमारे वो प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए या फिर सर्विस है तो उसको डिलीवरी करने के लिए। अगेन प्रोसेस के दौरान हम उसको इंस्पेक्शन करेंगे, जो हमारे इन प्रोसेस इंस्पेक्शंस रहते हैं सारे, और उसके बाद हमारा जो आउटपुट आया तो आउटपुट को भी हम कस्टमर को डिलीवरी करने से पहले हम अगेन फाइनल इंस्पेक्शन करते हैं, जिसको हम फिनिश गुड इंस्पेक्शन बोलते हैं, और देन हमने कस्टमर को डिलीवर किया। सो ये मॉडल क्या हो गया, सीपॉक, SIPONC, ठीक है। सो ये एक तरीका है सप्लायर के हिसाब से, मतलब सप्लायर को जहां से जो रिक्वायरमेंट्स आपको देनी है वो क्लियरली डिफाइन करनी है, मतलब आपको मटेरियल कौन सा चाहिए, कौन सी ग्रेड का मटेरियल चाहिए, मटेरियल कब चाहिए, कितनी क्वांटिटी में चाहिए, कौन से स्टैंडर्ड के हिसाब से चाहिए, ये सारी चीज आपको सप्लायर को आपको रिक्वायरमेंट स्टेट करनी है। अगेन आपका जो कस्टमर है ये सारी चीज कस्टमर आपको स्टेट करेगा, और इसके बेस के ऊपर आप मटेरियल को डिफाइन करके मटेरियल को सप्लायर को आप रिक्वायरमेंट भेजेंगे। सो ये पूरा इंटर रिलेटेड हो गया, और इस तरह से आप पूरा फ्लो चार्ट को डिफाइन करके वहां से उसको आपकी कॉजेज को आइडेंटिफाई कर सकते हो। दूसरा एक चीज है, आप इस तरह से भी आपके फ्लो चार्ट को डिजाइन कर सकते हो, जैसे सप्लायर वहां से स्टोर में आया, आपकी अगर अलग अलग प्रोसेसेस है तो पहले प्रोसेस वन में गया, प्रोसेस वन में से कुछ मटेरियल बन के आया, उसका आपने स्टोर किया या फिर उसके ऊपर इंस्पेक्शन सब किया, देन प्रोसेस टू में गया, प्रोसेस थ्री में गया, प्रोसेस फोर में गया। सो आपको एक आप इसको हाई लेवल प्रोसेस मैप भी बोल सकते हो, मतलब ये डिटेल प्रोसेस मैप हो गया। यहाँ पे सिर्फ आपने प्रोसेस दिखाया कि एक आपका प्रोसेस हो रहा है उसके ऊपर, देन आपको आइडेंटिफाई करना है कि आपकी ब्रेकडाउन ज्यादा आ रहा है, आपके जो सेकंड रीजन था दैट इज ब्रेकडाउन, अभी आपको आइडेंटिफाई करना है कि ब्रेकडाउन कब आ रहा है, मतलब प्रोसेस वन चल रही है तब ज्यादा ब्रेकडाउन आ रहा है, प्रोसेस टू में ज्यादा ब्रेकडाउन आ रहा है, तो वो आपको आइडेंटिफाई करना है। सो उसके लिए आपने अगेन डिटेल प्रोसेस मैप बनाया, और यहाँ पे प्रोसेस वन में कितना टाइम जा रहा है, प्रोसेस टू में कितना टाइम जा रहा है, थ्री में, फोर में, और जहां जहां पे ज्यादा आपके ऑब्जेक्टिव या फिर आपके डिफाइंड साइकिल टाइम से ज्यादा टाइम जा रहा है वहां पे आप अगेन कॉन्सेंट्रेट करेंगे, तो आपको आइडेंटिफाई होगा कि यस यहाँ पे ज्यादा ब्रेकडाउन आ रहा है, सो हमें प्रोसेस टू के ऊपर अगेन ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करना है सबसे पहले। इसके ऊपर भी आप पैरेटो चार्ट को है ना क्रिएट कर सकते हो, ताकि आपको पता चले कि चार प्रोसेस के ऊपर से कौन से प्रोसेस के ऊपर आपको कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए, या जो भी कुछ आउटपुट आता है आप उसको कस्टमर को डिलीवर करते हो। सो आप इस तरह से भी प्रोसेस या फिर डिटेल फ्लो चार्ट को क्रिएट कर सकते हो। देन फ्लो चार्ट के बारे में कुछ समझते हैं। सो फ्लो चार्ट के द्वारा आपका जो प्रोसेस है उसकी जो सिक्वेंसेस है उसके जो स्टेप्स है आप काफी सिंपलीफाई तरीके से उसको रिप्रेजेंट कर सकते हो। मतलब मैं आपकी कंपनी में कभी आया नहीं हूँ, आपकी प्रोसेस मैंने कभी देखी नहीं है, पर आप मुझे सिर्फ आपके प्रोसेस का डिटेल फ्लो चार्ट दिखा देंगे, आप स्टेप बाय स्टेप मुझे बता देंगे कि यहाँ पे मटेरियल आता है, यहाँ पे स्टोर होता है, ये प्रोसेस होता है, ये प्रोसेस के बाद प्रोसेस टू ये होता है, ये होता है, यहाँ पे ये काम होता है। सो ये प्रोसेस के ऊपर से मुझे अंदाजा आ जाएगा कि आपकी प्रोसेस किस तरह से काम कर रही है। सो इसके बेस के ऊपर अगर मैं आपकी प्रोसेस में विजिट करता हूँ सो इट विल बी वेरी यूजफुल फॉर मी टू अंडरस्टैंड योर प्रोसेस वेरी क्लियरली। सो ये आपको बहुत अच्छी तरह से हेल्प करता है। देन वेरियस शेप्स हम यूज करते हैं, अलग अलग सिंबल्स को यूज करते हैं फ्लो चार्ट को क्रिएट करने के लिए। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि यहाँ पे मैंने स्क्वायर का इस्तेमाल किया है, यहाँ पे हाफ राउंड मतलब ओवल से राउंड का इस्तेमाल किया है। सो अलग अलग चीज के लिए अलग अलग सिंबल्स ऑलरेडी डिफाइन किए हुए हैं जो आप चार्ट फ्लो चार्ट को क्रिएट करने के टाइम पे इस्तेमाल कर सकते हो। देन ये मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में काफी यूज होता है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के टाइम पे भी काफी यूज होता है, एंड आपकी जो कॉम्प्लेक्स प्रोसेसेस है उसको सिंप्लीफाई तरीके से समझने के लिए भी फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि हम कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में अगर अक्सर आपने देखा है सो वो पूरा सॉफ्टवेयर क्रिएट करने से पहले ब्लूप्रिंट बनाते हैं कि कौन से मॉड्यूल को कौन से ट्रांजेक्शन को कहाँ कहाँ पे लिंक करना है, उसका इफेक्ट कहाँ पे जाना चाहिए। आप स्टॉक एंट्री करते हो तो इसका इफेक्ट कहाँ कहाँ पे जाना चाहिए, आपकी स्टॉक की क्वांटिटी पे जाना चाहिए, आपके
बिलो आपने जो आपकी जो अकाउंटिंग फिगर्स है, मतलब आपके जो एक्सपेंसेस है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के ऊपर जाना चाहिए, तो वो जो लिंकेज है वो सारा वो लोग ब्लूप्रिंट बनाते हैं। वो ब्लूप्रिंट किस तरह से बनाते हैं, दैट इज ओनली अ टाइप ऑफ फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट को कब कब आपको इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपकी जो प्रोसेस है उसको सिक्वेंसली एक्सप्लेन करने के लिए, डिफाइन करने के लिए आपको फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करना चाहिए। देन आपकी प्रोसेसेस को अच्छे से कम्युनिकेट करने के लिए, और कौन सी प्रोसेस के अंदर, कौन सी एक्टिविटी के अंदर आपको कहाँ पे चेक पॉइंट्स रखने हैं, उसको भी आपको क्लियरली आइडेंटिफाई करने के लिए और कम्युनिकेट करने के लिए फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करना चाहिए। देन अगर आप आपकी प्रोसेस के ऊपर टाइम स्टडी करना चाहते हैं तो आपको फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करना चाहिए। फ्लो चार्ट आप बनाएंगे तभी आपको पता चलेगा कि कौन सी प्रोसेस कहाँ पे चालू हो रही है, कहाँ पे खत्म हो रही है। सो आप उसका स्टार्ट टाइम, एंड टाइम और इन बिटवीन जितना भी एक्टिविटीज हो रही है, जितने भी ऑपरेशंस हो रहे हैं, आप उसका टाइम स्टडी कर सकते हो। सो अगर फ्लो चार्ट नहीं है तो आप यही डिसाइड नहीं कर सकोगे कि कहाँ पे मुझे चालू करना है, मेरा स्टार्टिंग पॉइंट क्या रहेगा डेटा कलेक्शन का, और मेरा डेटा कलेक्शन का एंड पॉइंट क्या रहेगा, और इन बिटवीन कहाँ कहाँ पे मुझे टाइम को कैप्चर करना है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। देन उसके बेनिफिट्स क्या क्या है, सो अगेन आपकी जो प्रोसेस है उसको बहुत ही क्लियरली रिप्रेजेंट करता है, आइडेंटिफाई करता है। देन अगर आपकी प्रोसेस में कुछ डिलेज आ रहे हैं, आपकी प्रोसेस के अंदर कोई एक्स्ट्रा WIP क्रिएट हो रहा है, एक्स्ट्रा स्टोरेज क्रिएट हो रहा है, आपकी प्रोसेस के अंदर एक्स्ट्रा ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, मतलब ये सारे क्या हो गए, आपके टाइप ऑफ वेस्ट हो गए, आपको वेस्ट आइडेंटिफाई होंगे। मतलब आपने आइडेंटिफाई किया है कि आपकी कोई प्रोसेस एक का साइकिल टाइम है वो 5 मिनट का है, अभी आपने फ्लो चार्ट के द्वारा जो डिफाइन किया था उसको आपने प्रोसेस टाइम स्टडी के द्वारा डेटा कलेक्शन किया, तो वहां पे आपको आइडेंटिफाई करेंगे कि यस ये 7 मिनट में कंप्लीट हो रहा है। सो देन 2 मिनट्स का आपका जो अभी डायरेक्टली गैप आपको जो मिला है डेटा के थ्रू, दैट इज अ डिले, एंड आप उसके ऊपर कुछ एक्शन प्लान क्रिएट कर सकते हो कि डिले क्यों हो रहा है। देन आपका जो कम्युनिकेशन के अंदर गैप है, सो दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम इन ईच एंड एवरी कंपनी, ईच एंड एवरी प्रोसेस। सो हमारे यहाँ कम्युनिकेशन गैप बहुत ही ज्यादा रहता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स बहुत सारे क्रिएट होते हैं। सो अगर आप उसको फ्लो चार्ट के थ्रू, मतलब कोई ग्राफिकल मोड में या फिर आप रिटर्न में कुछ एक्सप्लेन करते हो, सो आपका जो कम्युनिकेशन गैप है वो काफी अच्छी तरह से आप उसको एलिमिनेट कर सकते हो या फिर मिनिमाइज कर सकते हो, एंड आपको क्लैरिटी मिलेगी काम करने में। ये कुछ अलग अलग सिंबल्स है जो आप इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि ये जो सिंबल है वो आपके प्रोसेस के स्टार्ट और एंड टाइम को डिफाइन करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। ये सिंबल का हम इनपुट आउटपुट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, जहां पे भी आपकी प्रोसेसेस इन्वॉल्व होती है वहां पे ये सिंबल यूज करना है, जहां पे भी आपको डिसीजन लेना है, यस नो है, ओके रिजेक्ट है, सो वो टाइम पे हमें ये सिंबल का यूज करना चाहिए। सॉरी दिस इज रिपीटेड। देन जहां जहां पे आपको डॉक्यूमेंट को रिकॉर्ड करना है या फिर जहां जहां पे आपको डेटा को कलेक्ट करना है, वहां पे आप ये तरह का सिंबल इस्तेमाल कर सकते हो। सो ये कुछ कॉमन सिंबल्स थे जो हम फ्लो चार्ट में इस्तेमाल करते हैं। अब ये सारी चीज करने से हमें ये आइडेंटिफाई हो जाएगा कि जो ऑन टाइम डिलीवरी का हमारा इश्यूज था उसके हर एक पर्टिकुलर रीजंस क्या क्या है, हमारी प्रोसेस के अंदर हमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, वो हमारी हम एक रूट लेवल तक पहुंच गए कि यस हमारे ब्रेकडाउन ज्यादा है और हमारे सप्लायर के वहां से डिलीवरी लेट आ रही है, वो हमारे मेन प्रॉब्लम्स है। अभी वो उसके ऊपर हमने अगेन कुछ डेटा कलेक्शन किया और उसको हम प्लॉट करेंगे कंट्रोल चार्ट के ऊपर, ठीक है। सो यहाँ पे समझिए कि हमारा कंट्रोल चार्ट हमने बनाया है डिलीवरी के लिए। सो हमारा जो एवरेज डिलीवरी है वो है हमारा 48 आवर्स। सो हम जो कस्टमर को डिलीवरी देते हैं, हम ऑन एन एवरेज 48 आवर्स में कस्टमर को डिलीवरी मतलब देते हैं। उसका हमने अपर कंट्रोल लिमिट कैलकुलेट किया, लोअर कंट्रोल लिमिट कैलकुलेट किया। सो कुछ कैलकुलेशन है, स्टैंडर्ड फॉर्मूलाज है इसके लिए, ये कैलकुलेट करने के लिए, जिसका इस्तेमाल करके यहाँ पे ये चीज हमने कैलकुलेट किया है। सो हमने जल्दी से जल्दी 24 आवर्स में कस्टमर को डिलीवरी दिया है और लेट टू लेट हमने 80 मिनट्स में यहाँ पे डिलीवरी दिया है। ये हमारा लोअर लिमिट हो गया, ये हमारा
अपर लिमिट हो गया। अभी ये जो पॉइंट आ रहा है वो जा रहा है हमारे अपर कंट्रोल लिमिट के बाहर। डेट मीन्स हमारा जो प्रोसेस है वो हमारा प्रोसेस कंट्रोल में नहीं है, हमारा प्रोसेस आउट ऑफ कंट्रोल है। सो आप अलग अलग पर्पस के लिए अलग अलग कंट्रोल चार्ट को क्रिएट कर सकते हो। सो यहाँ पे हमें पता चलता है कि ये पॉइंट हमारा इंडिविजुअली प्रॉब्लम में है। सो हम यहाँ पे कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं कि ये डिलीवरी लेट क्यों हो रहा है हमारा, एंड हमारी प्रोसेस के अंदर जो भी कुछ फ्लक्चुएशंस आ रहे हैं उसको भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसके ऊपर हम एक्शन प्लान क्रिएट कर सकते हैं। सो कंट्रोल चार्ट हमारा अगेन एक क्वालिटी टूल है जो हमने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। सो कंट्रोल चार्ट क्या है? कंट्रोल चार्ट को अगेन सीवर्ट चार्ट और प्रोसेस बिहेवियर चार्ट के नाम से भी जाना जाता है। इट इज यूज टू डिटरमाइन दैट आपकी प्रोसेस कंट्रोल में है कि नहीं है। इट कैन बी स्टेटेड दैट कंट्रोल चार्ट आर ग्राफिकली टूल टू रिप्रेजेंट प्रोसेस मॉनिटरिंग, मतलब आपकी जो प्रोसेस है उसको आप यहाँ से मॉनिटर कर सकते हो कि किस तरह से बिहेव कर रही है ओवर पीरियड ऑफ टाइम। सो आप यहाँ से ये जो लाइनिंग बना हुआ है तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि आपकी जो प्रोसेस है वो प्रोसेस किस तरह से बिहेव कर रही है। जैसे कि हम हॉस्पिटल्स में जाते हैं तो जब देखते हैं तो एक मॉनिटर के ऊपर ऐसी ही कुछ लाइंस चल रही होती है। सो वो क्या बताता है, हमारी जो बॉडी किस तरह से बिहेव कर रही है उसका वो यहाँ वहां से वो मॉनिटर के ऊपर कंटिन्यूसली मॉनिटर दिखाता है कि क्या हमारी बॉडी बिहेव कर रही है। सो दिस इज सेम एज प्रोसेस में भी अगर आप कंट्रोल चार्ट का इस्तेमाल करेंगे तो आपको कंटिन्यूसली ये बताता रहेगा कि आपकी प्रोसेस किस तरह से बिहेव कर रही है। और जब भी आपकी प्रोसेस आउट ऑफ कंट्रोल जाने की चांसेस लग रहे हैं या फिर पॉसिबिलिटीज दिख रही है सो आपको ये चार्ट के द्वारा ही आइडेंटिफाई हो सकती है, जिसके अलग अलग रूल्स ऑलरेडी है जिसके ऊपर से आप उसको आइडेंटिफाई कर सकते हो कि आपकी प्रोसेस जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल जा सकती है, तो आप तुरंत ही उसके ऊपर कुछ एक्शंस ले सकते हो। कंट्रोल चार्ट्स कैन बी क्रिएटेड फॉर वेरिएबल एंड एट्रीब्यूट डेटा। सो आप क्वालिटेटिव डेटा है या फिर क्वांटिटेटिव डेटा है दोनों के लिए कंट्रोल चार्ट को क्रिएट कर सकते हो, दोनों के लिए अलग अलग चार्ट अवेलेबल है। कंट्रोल चार्ट को कब यूज करना चाहिए? जब आपको आपकी प्रोसेस को मॉनिटर करना है एंड कंट्रोल करना है। आपको मॉनिटर करके देगा और मॉनिटरिंग के दौरान आपको पता चलेगा कहाँ पे आपको कंट्रोल करना है। देन आपको प्रिडिक्ट करना है एक्सपेक्टेड रेंज ऑफ आउटकम फ्रॉम अ प्रोसेस, मतलब प्रोसेस जब आप कंट्रोल चार्ट को प्लॉटिंग करेंगे उसके ऊपर से आपको पता चलेगा कि आपकी जो प्रोडक्ट की आउटपुट है वो कौन सी रेंज में है। मतलब ये जो हमारा प्लॉट बना सो हमारी रेंज क्या हो गई, लोअर कंट्रोल लिमिट हमारी हो गई 24 आवर्स और अपर कंट्रोल लिमिट हो गई हमारी 72 आवर्स। सो 24 टू 72 आवर्स ऑफ डिलीवरी दिस इज अवर रेंज, दिस इज अवर स्टैंडर्ड रेंज। ठीक है, कुछ कुछ केस में बाहर हमारा आउट ऑफ कंट्रोल जा सकता है, जैसे 80 मिनट्स गया है सो दैट इज आउट ऑफ कंट्रोल लिमिट, राइट। सो आपको जब भी आपकी प्रोसेस जो की रेंज आपकी आउटपुट आउटकम की रेंज है उसको अगर आपको प्रिडिक्ट करना है उसके लिए भी आप कंट्रोल चार्ट का इस्तेमाल कर सकते हो। देन आपकी प्रोसेस के अंदर कितने वेरिएशंस आ रहे हैं तो वेरिएशंस को भी एनालाइज करने के लिए, और ये भी है कि आपकी प्रोसेस कंट्रोल में है, कोई भी पॉइंट आपका अपर लोअर या लोअर लिमिट में नहीं जा रहा है, पर इन बिटवीन वेरिएशन को आइडेंटिफाई करने के लिए भी आप कंट्रोल चार्ट का इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बेनिफिट्स क्या क्या है? सो आप जो स्पेशल कॉजेज और कॉमन कॉजेज जो रहती है कंट्रोल आपकी प्रोसेस के अंदर आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो उसको, आप आपकी प्रोसेस की कैपेबिलिटी को भी आइडेंटिफाई कर सकते हो, वो हेल्प करता है आपको वो डिटरमाइन करने के लिए। एंड ये कुछ आपको सिग्नल्स देते हैं अगर आपकी प्रोसेस आउट ऑफ कंट्रोल होने वाली है। सो कुछ कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस है जिसके थ्रू आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो। कंट्रोल चार्ट जो है वो अलग दो टाइप्स के है, वेरिएबल कंट्रोल चार्ट, एट्रीब्यूट कंट्रोल चार्ट। जब भी आपका डेटा कंटिन्यूस और न्यूमेरिक है सो आपको वेरिएबल कंट्रोल चार्ट का इस्तेमाल करना है। इसके अंदर एक्स चार्ट आता है, आर चार्ट आता है, देन कैटेगरिकल डेटा है आपका और डिस्ट्रिक्ट डेटा है, तो वो टाइम पे आपको एट्रीब्यूट कंट्रोल चार्ट का इस्तेमाल करना है। एट्रीब्यूट कंट्रोल चार्ट के एग्जाम्पल्स है पी चार्ट, सी चार्ट, एनपी चार्ट। सो ये सारे आपके एट्रीब्यूट कंट्रोल चार्ट है। सो अभी तक हमने जो देखा वो था, हमने प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया, डिफाइन किया, देन उसके रूट कॉजेस को आइडेंटिफाई करने का ट्राई किया यूजिंग डिफरेंट टूल्स। सो उसके अंदर हमने पेरेटो चार्ट का इस्तेमाल किया, हमने कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को इस्तेमाल किया, हमने रिलेशनशिप चेक करने के लिए हमने स्कैटर प्लॉट को इस्तेमाल किया, देन प्रायोरिटाइज किया पेरेटो चार्ट के थ्रू,
देन अभी हमें क्या करना है, इवेल्युएट द बेस्ट पॉसिबल एक्शंस, मतलब हमारे जो रूट कॉज हमने मिल गए, जो हमने प्रोसेस के अंदर दिख रहे हैं कि किसकी वजह से हमें हो रहा है. सो वो प्रॉब्लम को हमें उसके करेक्टिव एक्शंस लेने हैं. करेक्टिव एक्शंस अगेन ब्रेनस्टॉर्मिंग के थ्रू आएंगे और उसके ऊपर से हम बेस्ड ऑन डेटा कुछ डिसीजन ले सकते हैं. उसको हमें इवेल्युएट करने के बाद हमें इम्प्लीमेंट करना है. जो भी हमें बेस्ट रिजल्ट देने की प्रोबेबिलिटी है उसको हमें इम्प्लीमेंट करना है, और इम्प्लीमेंट करने के बाद उसके इफेक्टिवनेस को हमें मेजर करना है. सो यहाँ पे मैं आपको कुछ दिखाने वाला हूँ. मतलब हमने जो भी कुछ कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को क्रिएट किया था उसके ऊपर से हम ऐसा कुछ मैट्रिक्स बना सकते हैं, जैसे कि उसकी जो सीवियरिटी है, मतलब अगर कस्टमर सप्लायर ने लेट डिलीवरी दिया तो उसकी सीवियरिटी क्या है वो हमें यहाँ पे मेंशन करनी है, मतलब हाई. उसके पॉसिबल कंट्रोल्स क्या है, तो उसके सॉल्यूशंस यहाँ पे हम लिखेंगे कि वो लेट डिलीवरी सप्लायर दे रहा है तो उसको ऑन टाइम करने के लिए सॉल्यूशंस क्या क्या है और वो कितने पॉसिबल है कंट्रोल करने के लिए. सो इस तरह से हमें ये मैट्रिक्स क्रिएट करना है कि हमारा जो प्रॉब्लम है कितना सीवियर है और उसको कंट्रोल करना कितना पॉसिबल है. सो यहाँ पे अगर सीवियरिटी भी हाई है और कंट्रोल करना भी आपके आउट ऑफ कंट्रोल है, सो इसके हिसाब से आपको आइडेंटिफाई करना है. और जिसकी सीवियरिटी हाई है और पॉसिबिलिटी कंट्रोल, उसको कंट्रोल करना भी बहुत इजी है, मतलब कंट्रोल कर सकते हो, उसको आपको सबसे पहले अटैक करना है. इस तरह से आपको यहाँ पे जाना है. सो यहाँ पे चालू करिए, उसके बाद यहाँ पे आइए, देन यहाँ पे आइए. सो ये आपका एक एक्शन प्लान मैट्रिक्स हो गया जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हो. देन आप जो भी कुछ एक्शन प्लान बना रहे हो, मतलब ये पहले रीजंस के लिए आपने आइडेंटिफाई किया, मतलब ये सॉल्यूशंस के ऊपर आपको जाना है, तो उसके लिए आपने कुछ एक्शन प्लान्स बनाए, उसको भी आपको यहाँ पे रिकॉर्ड पे रखना है. मतलब रूट कॉज क्या था आपका, उसके सामने उसको सॉल्व करने के लिए आपने एक्शन प्लान क्या बनाया, वो एक्शन प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए, मॉनिटर करने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन रहेगा, उसको आप कौन कौन से पीरियोडिक टाइम के ऊपर रिव्यू करने वाले हो, और ये एक्शन आपका जो लिया है उसका एक्सपेक्टेड कंप्लीशन डेट क्या है. सो आप ये फ्लो के अंदर अगर इसको मेंटेन करते हो तो आपको आपके जो फॉलोअप्स है बहुत इजी हो जाएंगे, और आप कौन से टाइम पे कौन से सिचुएशन पे खड़े हो, कहां तक आपने पहुंच गए हो, कहां तक जाना बाकी है, वो सारा आप इजीली यहां से आइडेंटिफाई कर सकते हो. सो दिस इज द आवर मेन कंटेंट. मतलब हमने सबसे पहले क्या किया, एक प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया, देन उसके ऊपर हमने कुछ डेटा कलेक्शन किया, डेटा कलेक्शन के ऊपर से हमने आइडेंटिफाई किया कि हमारे कस्टमर्स हैप्पी नहीं थे, उसके ऊपर से हमने कुछ अगेन डेटा कलेक्शन किया, वहां से हमने उसको पेरेटो चार्ट के ऊपर डेवलप किया, एंड उसमें से हमें पता चला कि हमारे जो दो रीजंस थे, डिलीवरी टाइम पे नहीं थी, यूजर एक्सपीरियंस हमारा अच्छा नहीं था, उसकी वजह से हमारा सेल डाउन हो रहा था. फर्दर हम उसके रूट कॉज के ऊपर गए, वहां पे हमने आइडेंटिफाई किया कि सप्लायर के वहां से हमें मटेरियल टाइम पे नहीं मिल रहा है. सो यहाँ पे कौन सा पॉइंट आ गया, हमने जो क्वालिटी के पॉइंट ऑफ व्यू पे इन्वॉल्वमेंट ऑफ ऑल द स्टेक होल्डर्स देखा था वो आ गया, मतलब हमें हमारे एफर्ट्स करना है कि हमारा सप्लायर भी हमारे साथ साथ में इम्प्रूव करे, वो हो गया. वो होने के बाद हमने वो सारे रिलेशनशिप्स को हमने आइडेंटिफाई किया, देन उसको हमने कंट्रोल चार्ट के द्वारा हमारी प्रोसेस के अंदर जो भी कुछ वेरिएशंस थे उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए एक कंट्रोल चार्ट को यूज किया, एंड हमें जो भी कुछ वेरिएशंस मिले, गैप मिले, उसको अगेन हमने एक्शन प्लान क्रिएट किया, और एक्शन प्लान को क्रिएट करने के लिए हमने एक्शन प्लान मैट्रिक्स बनाया, और उसके ऊपर से हमने एक्शन प्लान बनाया. जब भी हम इसको कंप्लीट करेंगे तो हमारी जो प्रोसेस हो डेफिनेटली इम्प्रूव होगी, और हमारा अल्टीमेट जो प्रॉब्लम था कि जो हम टाइम पे डिलीवरी नहीं दे सकते हैं वो हमारा इम्प्रूव होगा. सो इस तरह से आप हर एक क्वालिटी टूल्स को इम्प्लीमेंट कर सकते हो. ये जरूरी नहीं है इसको हम सिक्वेंसली ही यूज करें, हमारी प्रोसेस हमारे प्रॉब्लम के हिसाब से हम उसको इस्तेमाल कर सकते हो. कुछ प्रोजेक्ट में पॉसिबिलिटी है कि वहां पे शायद हमें समझो कि हिस्टोग्राम की जरूरत नहीं है, हमें सिर्फ पैरेटो चार्ट की जरूरत है, सो हम पैरेटो चार्ट को भी सिंपली इस्तेमाल कर सकते हैं. कोई प्रोजेक्ट के अंदर कोई किसी प्रोजेक्ट के दौरान हमें सिर्फ कंट्रोल चार्ट की जरूरत है, सो हम कंट्रोल चार्ट का ही सिर्फ इस्तेमाल करेंगे. सो दिस इज द हाउ यू कैन इम्प्लीमेंट दिस 7 क्वालिटी
टूल्स। सो ये सारी चीज को डिटेल में समझने के लिए, अभी तो हमने खाली ओवरव्यू देखा है, ये सारी चीज को डिटेल में समझने के लिए हमने 4 डेज का एक ट्रेनिंग प्लान किया हुआ है, जहां पे हम सभी टूल्स को बहुत ही डिटेल में समझेंगे, उसको कंस्ट्रक्ट भी करेंगे। सो ये क्रिएट करने के लिए, ये कंस्ट्रक्ट करने के लिए मिनी टैप सॉफ्टवेयर का भी इस्तेमाल करेंगे कि आपको हिस्टोग्राम इसके अंदर किस तरह से क्रिएट कर सकते हो, पैरेटो चार्ट को किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हो, उसको एनालाइज कैसे करना है, वो सारी चीज को हम ये 4 दिन के जो हमने ट्रेनिंग प्रोग्राम रखा है उसके अंदर हम समझेंगे। सो ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है हमारा नेक्स्ट 26 सितंबर को चालू हो रहा है, और हमारा जो 26 to 29 हमारा ट्रेनिंग का जो टाइम रहेगा वो इवनिंग को 7 to 8:30 PM तक रहेगा 4 दिन के लिए। उसकी जो फीस रहेगी वो ₹499 पर पार्टिसिपेंट्स है, मतलब 4 सेशन के ₹499। उसके दौरान हम पूरी डिटेल में उसके यूजेस को समझेंगे, उसके इफेक्टिव एप्लीकेशंस को हम अंडरस्टैंड करेंगे। दिस इज द लिंक जहां से आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट हिरेन सर, जस्ट इफ यू कैन पोस्ट दिस लिंक टू द चैट बॉक्स, देन पार्टिसिपेंट्स कैन रजिस्टर वाया दिस लिंक। श्योर श्योर। सो ये जो मटेरियल हमने यहाँ पे मैंने इस्तेमाल किया हुआ है ये, सो कुछ लिंक्स हिरेन सर शेयर कर रहे हैं। पहले लिंक आपको मिलेगी रजिस्ट्रेशन के लिए, देन आपको दूसरी एक लिंक मिलेगी, जैसे हिरेन सर ने पहले बताया था कि आपके सर्टिफिकेट, आपने जो सेशन वेबिनार अटेंड किया है उसके सर्टिफिकेट को आपको लेने के लिए एक जो लिंक आएगा उसको आपको फिल करके देना है। और तीसरा एक लिंक आपको आई वुड लाइक टू शेयर दैट ये मटेरियल जो हमने यहाँ पे यूज किया है, ये मटेरियल को आपको अगर डाउनलोड करना है तो हमारी वेबसाइट के ऊपर हम नेक्स्ट हाफ एन आवर में अपलोड कर देंगे, तो आप वहां से ये प्रेजेंटेशन जो मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है उसको आपको डाउनलोड करना है तो कर सकते हो। सो ये लिंक भी आपको हम शेयर कर देंगे। And now we can yes, Hiren sir. I have shared the link of our this effective implementation of 7QC tools in the chat box, and I've also shared one link which is of Google form. So you have to fill out that form to receive your certificate. After filling this form, you'll receive the certificate immediately. And if you are not receiving certificate, then please let us know, either me or Mehul sir. So we'll do the needful. Thank you. So now we are open for question answer session. अगर किसी participant को कुछ questions है, so they can ask. हम इसको थैंक यू गुप्ता जी फॉर योर कॉम्प्लीमेंट। यस सर, देर इज अ रिकॉर्डिंग, वी हैव रिकॉर्डेड द सेशन एंड वी विल अपलोड ऑन अवर यूट्यूब चैनल, सो यू कैन जस्ट सब्सक्राइब अवर चैनल एंड यू कैन हैव दिस रिकॉर्डेड सेशन फॉर योर रिव्यू। Just download our material and the link is available under the material that if you click on this, if you see my screen. So if you Rahul sir, I have pasted YouTube link in the chat box so that you can click on that and subscribe. And you know, within 1 hour, this recording will be on our website, on this our YouTube channel, so you can access it. हेलो, यस सर बोलिए। हाँ, एक डाउट था मेरा कि आप वेरी नाइसली एक्सप्लेन ऑल द क्यूसी टूल, बट समवेयर आई मिस कनेक्शन इन बिटवीन दैट कोजल डायग्राम एंड देन आफ्टर डायरेक्टली वी वेंट टू फ्लो चार्ट, सो हाउ बोथ आर रिलेटेड, दैट प्लीज सम एलाबोरेट दैट अगेन। ओके, सो जब हमने कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम को क्रिएट किया, सो हमें सब कॉजेस के बारे में कुछ डिटेल्स मिला, जैसे कि हमारा वेंडर्स जो है हमें
जो डिलीवरी लेट आ रहा है. सेकंड कॉज हमें ये मिला कि हमारा जो हमारा जो प्रोसेस है उसके अंदर ब्रेकडाउन ज्यादा आ रहे हैं. सो अभी जैसे कि जैसे कि हमने वो पेरेटो डायग्राम बनाया, फिर स्कैटर डायग्राम बनाया, तो उसमें हमको अनहैप्पी मैक्सिमम मिला. अनहैप्पी में क्यों अनहैप्पी था तो पता चला कि डिलीवरी टाइम ज्यादा था, लेट हो रहा था. उसमें अगेन उसमें अगेन फिर हमने कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम बनाया कि डिलीवरी टाइम क्यों ज्यादा था. तो उसके बाद डायरेक्टली वी वेंट टू फ्लो चार्ट. सो हाउ वी वेंट टू फ्लो चार्ट, दैट जस्ट यस यस आई एम एक्सप्लेनिंग दैट आल्सो. सो हमने कुछ सब कॉजेस को आइडेंटिफाई किया कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम के थ्रू. सो ये हमारा लिमिटेड टाइम का सेशन था. सो उसके बिटवीन जो भी कुछ स्टेप्स आते हैं, सो हम कॉज एंड इफेक्ट मैट्रिक्स भी क्रिएट करते हैं. सो वो चीज हमने यहाँ पे मेंशन नहीं किया ड्यू टू टाइम रिस्ट्रिक्शन. सो जो भी कुछ हमारी कॉजेज हमें मिलती है, सब कॉजेज हम आइडेंटिफाई करते हैं कॉज एंड इफेक्ट मैट्रिक कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम के थ्रू. सो उसके लिए भी हम कुछ डेटा कलेक्शन करते हैं, जैसे कि ब्रेकडाउन कितना आ रहा है ओवरऑल बैकग्राउंड. जैसे मैंने एग्जांपल दिया था कि हमारा एक महीने में 200 वर्किंग आवर्स है, उसमें से 25 वर्किंग आवर्स तो हमारा जो 25 आवर्स जो है वो तो ब्रेकडाउन ही रहता है. सो अभी ब्रेकडाउन को भी फर्दर एनालाइज करना है कि आपकी कौन से प्रोसेस के अंदर ब्रेकडाउन ज्यादा आ रहे हैं. मतलब अगर आपकी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए समझो 5 अलग अलग प्रोसेसेस आपकी जा रही है, सो आपकी 5 प्रोसेस में कौन से प्रोसेस में ज्यादा आपको दिक्कत आ रही है, कौन सी प्रोसेस डिले हो रही है. सो वो हर एक प्रोसेस को आइडेंटिफाई करने के लिए हमने फ्लोचार्ट क्रिएट किया, हर एक प्रोसेस को डिवाइड किया. जैसे कि मैं एक प्लास्टिक इंडस्ट्री का एग्जांपल दूं आपको. सो एक प्लास्टिक जो मोल्डिंग करने के लिए क्या क्या करना पड़ता है, सो सबसे पहले जो आपका बेस मटेरियल रहता है उसको प्रीहीट करना पड़ता है, उसको गर्म करना पड़ता है वो मॉइस्चर के कंटेंट को रिमूव करने के लिए. उसके बाद आता है सेटअप का टाइम. सो सेटअप का पूरा एक्टिविटी आएगा, देन आपका आएगा एक्चुअल प्रोडक्शन का टाइम. प्रोडक्शन होने के बाद आपका आता है उसके ऊपर आपको ट्रिमिंग करना पड़ता है, उसको जो डायमेंशनली जो भी कुछ कटिंग करना है वो आएगा. उसके बाद उसमें अगर कुछ असेंबली की प्रोसेस है तो वो आएगा. सो हमने वो सारा प्रोसेस को एक फ्लो चार्ट के अंदर आइडेंटिफाई किया. देन हमने आइडेंटिफाई किया कि भाई हमारा मशीन का जो ब्रेकडाउन है वो कहाँ पे ज्यादा आ रहा है. सो आपके प्रोडक्शन के ऊपर ज्यादा आ रहा है, आपकी जब ट्रिमिंग की प्रोसेस चल रही है वहां पे ज्यादा ब्रेकडाउन की वजह से डिले हो रहा है, या फिर आपके असेंबली की प्रोसेस के दौरान ब्रेकडाउन ज्यादा आ रहा है उसकी वजह से प्रॉब्लम हो रहा है. सो उसको आइडेंटिफाई करने के लिए हमने ये हमारे एक फ्लो चार्ट बनाए और उसके हिसाब से डेटा कलेक्शन करके हमने आइडेंटिफाई किया. ओके अल्टीमेटली ये टाइम का इश्यू था, तो प्रोसेस बेस पे हम लोग ज्यादा ध्यान देके प्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से टाइम कम करने के लिए ये फ्लो चार्ट. नॉर्मली प्रोसेस रिलेटेड नहीं है वहां पे फ्लो चार्ट फिर सर्विस में नहीं आएंगे ना, मतलब उसका जरूरत नहीं पड़ेगा इसमें. नहीं नहीं आप फ्लो चार्ट की जरूरत तो पड़ेगी. मतलब आपका प्रोसेस किस तरह से बिहेव कर रहा है, मतलब आपको कहाँ पे कंसंट्रेट करना है प्रोसेस के अंदर, वो भी आपको आइडेंटिफाई करना है. जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ रिजेक्शन का. सो आपकी ओवरऑल प्रोसेस के अंदर आप अभी देख रहे होंगे कि एवरेज आपका 10% रिजेक्ट आपकी प्रोडक्ट के अंदर प्रोसेस के अंदर आ रहा है. अभी आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि आपकी प्रोसेस की कौन सी एक्टिविटी या कौन से ऑपरेशन के रीजन की वजह से, मतलब कौन से ऑपरेशन में ज्यादा रिजेक्शन आ रहा है आपका. ठीक है, तो वो उसके लिए भी आपको फ्लो चार्ट चाहिए. मतलब आप एक प्रोसेस के अंदर, एक ही प्रोसेस के अंदर अलग अलग 10 एक्टिविटीज कर रहे हो, 10 एक्टिविटीज कर रहे हो, और कौन सी एक्टिविटी में ज्यादा रिजेक्शन आपका क्रिएट हो रहा है, तो उसके लिए भी आपको फ्लो चार्ट की जरूरत पड़ेगी. ओके नहीं ठीक है. एक और क्वेश्चन था कि जो स्कैटर डायग्राम बनाया हमने, इसमें वो लीनियर आ रहा है, पॉजिटिव नेगेटिव, इससे हमको क्या मतलब, व्हाट वी कैन डिसाइड फ्रॉम दैट डायग्राम, वो थोड़ा क्लियर नहीं हुआ प्लीज अगर थोड़ा से... मैं आता हूँ स्कैटर प्लॉट के उसके ऊपर. सो ये समझिए कि एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको देता हूँ. जैसे कि हमारा टेम्परेचर है और आइसक्रीम सेलिंग है. सो हम जनरली क्या बोलते हैं कि अभी हमारा समर का टाइम है तो आइसक्रीम सेलिंग जनरली ज्यादा रहती है. ठीक है, कंपेयर टू मॉनसून और विंटर. सो ये हमारा परसेप्शन है कि समर में आइसक्रीम सेलिंग ज्यादा रहती है, या फिर जो भी कुल कोल्ड ड्रिंक्स है वगैरह है उसका सेलिंग समर में ज्यादा रहता है. अभी हमें उसको चेक करना है बेस्ड ऑन डेटा
कि सही में समर के टाइम पे आइसक्रीम की सेलिंग ज्यादा रहती है कि नहीं रहती है, और टेम्परेचर और सेलिंग ऑफ आइसक्रीम एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड है कि नहीं है, उसको हमें डेटा के थ्रू कुछ रिजल्ट पे ऊपर आना है। सो हमने कुछ डेटा कलेक्शन किया, 3 महीने का डेटा हमने कलेक्ट किया कि आज पहले दिन कितना टेम्परेचर था और उसका ओवरऑल सेलिंग कितना हुआ, दूसरे दिन कितना था कितना हुआ, ऐसे करके हमने कुछ 3 महीने का डेटा कलेक्ट किया और उसको हमने स्कैटर प्लॉट के ऊपर प्लॉट किया। सो यहाँ पे क्या आएगा, आपका आइसक्रीम सेलिंग आएगा, जो आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है वो वाई एक्सिस पे आएगा, और आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो है टेम्परेचर, वो आप लेंगे आपके एक्स एक्सिस पे, और हर एक प्लॉट के हिसाब से, मतलब डे वन तो आपका टेम्परेचर था फॉर एग्जाम्पल 20 डिग्री, तो यहाँ पे 20 डिग्री लिखेंगे और सेलिंग था समझो कि 10 यूनिट्स। सो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता गया, वैसे वैसे अगर प्लॉट दिखा रहा है कि आपका आइसक्रीम का सेलिंग भी बढ़ रहा है, सो दैट इज पॉजिटिव कोरिलेशन। मतलब आप इंटरप्रिट कैसे कर सकते हो, सो व्हेन योर टेम्परेचर इज इंक्रीजिंग अकॉर्डिंगली योर आइसक्रीम सेलिंग इज ऑल्सो इंक्रीजिंग। सो आप प्रोपोर्शनेटली भी बता सकते हो कि आपका 2 डिग्री का टेम्परेचर प्लस हो रहा है तो आपकी यूनिट सेलिंग में 10 यूनिट्स का इंप्रूवमेंट आ रहा है, इंक्रीज आ रहा है। So, इसके हिसाब से भी आप स्कैटर प्लॉट को एनालाइज इंटरप्रेट कर सकते हो। ओके, थैंक यू एवरीवन। मैंने सारी लिंक्स जो है वो चैट बॉक्स में पेस्ट की हुई है, मैंने मटेरियल डाउनलोड वाली लिंक भी पेस्ट की है, सर्टिफिकेशन की भी लिस्ट जो लिंक है वो पेस्ट की है। सर्टिफिकेट की लिंक है वो अभी नेक्स्ट 10 मिनट्स तक अवेलेबल रहेगी, आफ्टर दैट इट विल नॉट बी अवेलेबल। सो प्लीज जिन्होंने नहीं भरा है अभी तक वो फॉर्म भर दे तो उनको सर्टिफिकेट रिसीव हो जाएगा, एंड विद इन हाफ एन आवर दिस मटेरियल विल बी अपलोडेड ऑन दिस लिंक, सो यू कैन डाउनलोड फ्रॉम दैट लिंक। ओके, इफ यू हैव एनी क्वेरी देन यू कैन आस्क योर क्वेश्चन, अदरवाइज वी कैन क्लोज द सेशन। हेलो सर, यस हु इज देयर? सर डेविड इज हियर। द एक्सेल प्लान यू हैव सेड, कापा एंड एक्सेल प्लान आर द सेम थिंग? फिर से बताएं, आपकी आवाज थोड़ी ठीक से नहीं आ रही थी। आई एम आस्किंग कापा एंड एक्सेल प्लान आर द सेम थिंग? इट इज नॉट एग्जैक्टली सेम, यू कैन कोरिलेट विद दैट। मतलब कापा दैट इज करेक्टिव एक्शन एंड प्रिवेंटिव एक्शन, सो आपने वो एक्शंस को डिसाइड किया है, देन आपको एक्शन प्लान के मैट्रिक्स के थ्रू उसको प्रायोरिटाइज करना है, उसको एक मैट्रिक्स बनाना है कि यो आपने जो एक्शंस प्लान्स लिए है करेक्टिव हो या फिर प्रिवेंटिव है, सो उसकी सीवियरिटी क्या है, जैसे मैंने यहाँ पे दिखाया था। सो इसके इनपुट, कापा के इनपुट आप इसके अंदर ले सकते हो, जैसे कि आपकी जो एक्शन प्लान्स आए, सॉल्यूशंस आए, पॉसिबल सॉल्यूशंस, उसकी सीवियरिटी क्या थी और उसको कंट्रोल करना कितना पॉसिबल है, सो उसके हिसाब से आपको यहाँ पे मैट्रिक्स क्रिएट करना है। ओके सर, एंड इस तरह से भी बना सर। हाँ हाँ बोलिए। एंड व्हाट अबाउट फेलियर मोड इफेक्टिव एनालिसिस, इसको मैं किस 7 में से किस में डाल सकता हूँ, 7 किस ग्रुप में से फेलियर मोड इफेक्टिव एनालिसिस? Yes, FMEA is a completely different tool and technique. So, ये हम 7QC tools में कहीं पे इसको नहीं डाल सकते, it is a separate tools. So, आपको severity को अगर आपकी जो problems है उसके severity को आपको measure करना है, उसके occurrences को measure करना है, ठीक है, so उसके लिए आप FMEA का इस्तेमाल कर सकते हो, और वो आपका जो RPN number आपको मिलता है, ठीक है, रिस्क प्रायोरिटी नंबर, तो उसके हिसाब से भी आप ये एक्शन प्लान मैट्रिक्स को क्रिएट कर सकते हो। सो वो आपका सपोर्टिव टूल तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो आपके एक्शन प्लान मैट्रिक्स को क्रिएट करने के लिए, बट दैट इज नॉट अ पार्ट ऑफ 7 क्वालिटी टूल्स। ओके सर, थैंक यू सर। एनी अदर क्वेरी? Hello. Sir, one thing, we know all quality related issues are separated like critical or non-critical. So
we know that CTQ, critical to quality. So can you explain about this? Okay. So generally CTQs जो रहते हैं वो कस्टमर्स डिफाइन करते हैं, राइट. सो जनरली जब भी आपको CTQ के बारे में बात करनी है, सो देन यू हैव टू टेक इनटू पिक्चर द कस्टमर्स. सो कस्टमर्स के लिए क्या क्या क्रिटिकल है, उनके डायमेंशंस हो गए, उनके एस्थेटिक्स व्यू हो गए. सो मैं मेरा एक प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपको शेयर करता हूँ. जैसे हमने एक प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया था एक इंडस्ट्री में, जहाँ पे हमें ये परसेप्शन नहीं था कि जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट का एस्थेटिक व्यू कस्टमर के लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है. वो प्रोडक्ट के लिए वो प्रोडक्ट का जो क्रिटिकल पॉइंट था दैट इज था फिट फॉर फंक्शन. मतलब वो कस्टमर को जहां पे इस्तेमाल करना था वो प्रोडक्ट वहां पे उनकी असेंबली में ठीक से बैठ जाए, दैट इज द परफेक्ट रिक्वायरमेंट ऑफ द कस्टमर. पर वो प्रोसेस के टाइम के अंदर हमने CTQ को डिफाइन नहीं किया था, राइट. सो उसकी वजह से हमें कहां दिक्कत आया था, वी हैव रिजेक्टेड अ होल लॉट फॉर दैट एस्थेटिक व्यू. सो हमने 250 पैनल्स थी हमारी जो हमने रिजेक्ट की थी हमारे एंड से. सो हमने कस्टमर के परसेप्शन को नहीं समझा था, हमने हमारे परसेप्शन के समझा था कि ये एस्थेटिक व्यू नहीं अच्छा है, वो हमारी प्रोसेस में कुछ एरर हो गया था जिसकी वजह से वो जनरेट हो गया था. एंड वो प्रोसेस कुछ ऐसी थी कि जो इमीडिएटली आइडेंटिफाई नहीं होती थी वो प्रोडक्ट की इम्पैक्ट, वो मतलब जो रीजंस आए थे जिसकी लिए हमने रिजेक्ट किया था, दैट इज ओवर अ नाइट. मतलब आपको 24 आवर्स के बाद वो प्रॉब्लम हुआ है वो आपको आइडेंटिफाई होगा, दैट इज अ प्रोसेस लिमिटेशन जिसकी वजह से वो हुआ था. सो हमने वो सारे प्रोडक्ट को रिजेक्ट करके स्क्रैप कर दिया था. देन उसके कुछ महीने बाद सप्लाई कस्टमर का ऑडिट था हमारे वहां, और हमने सैंपल के लिए एक पार्ट रखा था कि अगर ऐसी प्रॉब्लम आती है तो उसको पार्ट को रिजेक्ट करना है. वो हमारे ऑपरेटर्स को आइडेंटिफाई करने के लिए हमने एक पार्ट को रखा था. तो जब हमारा कस्टमर का विजिट था, ऑडिट था, वो टाइम में हमने ये पॉइंट को हमने डिस्कस किया. सो कस्टमर ने वो टाइम पे हमें ये बताया कि दिस इज नॉट अवर रिक्वायरमेंट, हमें एस्थेटिक व्यू की जरूरत नहीं है. सो हमें ये चीज बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है कि व्हाट इज द क्रिटिकल टू क्वालिटी, कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है वो हमें आइडेंटिफाई करना है. सो दिस इज CTQ, दिस इज कॉल्ड एज अ क्रिटिकल टू क्वालिटी. सो हर एक टाइम पे हर एक चीज क्वालिटी हम जिसे बोलते हैं इन द पॉइंट ऑफ डेफिनेशन, सो हर एक जगह पे वो एप्लीकेबल नहीं होती है. ओके सर, थैंक यू. Any other query? Hiren sir, I think we can close the session. Yeah, sure. Thank you everyone. We are closing session now. In case of any query, please feel free to reach out to us on our given detail. Thank you so much. Bye. Have a nice day.